Good evening to all. I'm Sinia from Pallium India. I welcome all of you to our Foundation Course in Palliative Nursing in Hindi. Thank you for joining us on a busy afternoon and being there with us. We would like all participants to put on their videos. Kindly put on your videos. We have a good number of participants joining us today. Kindly mute from your end. Kindly turn on your videos. Okay, we have a good number of participants joining us today, so it would not be possible to go for an individual introduction. So for being the first session, we are honored to have Savita ma'am here as our faculty. We are going to discuss on introduction to palliative care. Our faculty is Savita ma'am and our facilitator, Sister Anna Daniel. Sister Alicella Virginia. Yes, Alice ma'am is here. I'm always confusing Alice ma'am and Anna ma'am. Okay, sorry ma'am. Our State Facilitation National Coordinator, Aradhi ma'am, is also here. I welcome all of your session. And I'm welcoming our facilitator for a brief introduction of our faculty, Savita ma'am. Ma'am, please. Stella, ma'am, please. So, welcome to this session. So, today we have Savita Luka with us, who will be taking your sessions. She is working in as the head of the palliative care field service and director of CAN support. She has completed her GNM, then post basic, and a certificate course in palliative care, LNAC, certificate course in other palliative courses also. She has about 20 years of experience in the hospital and with the NGOs, worked in different fields like onco, medical, surgical, and HIV AIDS and in palliative care. And she was in Africa and Paris for her training in HIV and AIDS and TB advocacy. And her international exposure is in Australia and for the HIV AIDS conference. She has presented a paper in Brazil, HIV AIDS conference, and in the plenary session in IPCON 2014 about home care bereavement. And of course, many poster presentations on stress among palliative care nurses. And in Coimbatore conference, palliative conference, she gave a talk on colostomy management. She's continuing to do a various certification course training for the doctors, nurses, and social workers since past 16 years. And she's the ACA trainer in CAN support. So over to you, Savita. Hey, Stella, thank you and good afternoon. And I welcome everyone. I hope all of you can hear me. सबको मेरी आवाज आ रही है? Yes, ma'am. Yes. I am audible, right? Okay. So yes. Let me share my screen. Screen is visible, right? You can see my slides. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, so slides is in English, but I'll speak more in Hindi. Savita, make it in slideshow. I'm just doing that. Okay, just doing that. Okay now? Yes, ma'am. Perfect. Yes, ma'am. Okay, so good afternoon and good evening to everyone. And good evening, ma'am. And just as Stella ne mera introduction diya, main Shiba and Stella ko janti hun pehle se. Aur palliative care एक आज का जो सब्जेक्ट है, आज का जो मेरा टॉपिक है, वो इंट्रोडक्शन टू पैलिएटिव केयर. मतलब आपको मैं ये बताऊंगी कि पैलिएटिव केयर क्या है और डिफरेंट डिफरेंट जो फील्ड हैं उनमें क्या क्या
बातें ऐसी हैं, क्या क्या इश्यूज ऐसे हैं जिनको ध्यान रखना है एज अ नर्स, और उनके लिए हमें क्या करना है, ठीक है। सो इसके बारे में बात करूंगी। और मैं कैन सपोर्ट से हूँ, एक ऑर्गेनाइजेशन, हम दिल्ली में बेस्ड हैं और हमारी बहुत सारी होम केयर की टीम्स हैं। हमारा जो मेन काम है वो होम केयर का है। होम केयर सर्विसेज हम प्रोवाइड करते हैं कैंसर पेशेंट्स को एट होम, और उसके अलावा हमारे पास जो आउट पेशेंट क्लिनिक है और मोबाइल पैलिएटिव केयर वैन है जो कि डिफरेंट कम्युनिटी में जाती है, हॉस्पिटल में जाती है, और जहाँ से पेशेंट्स रेफरल हमारे पास आते हैं। ओके, सो अगर मैं शुरुआत करूं पैलिएटिव का मतलब से कि पैलिएटिव केयर कहाँ से शब्द आया, इसका क्या मतलब होता है। सो पैलिएटिव केयर कम्स फ्रॉम द वर्ड पैलिएट, जिसका मतलब ये होता है, पैलिएटिव का मतलब ये होता है कि किसी की जो जिंदगी है उसको आसान बनाना, विच मीन्स टू ईज। जो भी, जैसे हम कैंसर पेशेंट्स की बात करें तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स उनके साथ होती हैं। सो जो पैलिएटिव केयर टीम है और खासकर से पैलिएटिव केयर नर्स, उसका ये मकसद होना चाहिए, ये एम होना चाहिए कि पेशेंट की जो लाइफ है, जो भी उसके बचे हुए दिन है, उसको, उसके सफरिंग को कम करना और उसको, उसकी लाइफ को आसान बनाना। सो WHO ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक डेफिनेशन दी है पैलिएटिव केयर की, जिनको यहाँ पे मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है ताकि आप आसानी से इसको समझ पाए। सो पहला पार्ट को मैंने यहाँ पे डिवाइड किया है, एक ऐसी अप्रोच, पैलिएटिव केयर एक ऐसी अप्रोच है जो कि पेशेंट की क्वालिटी और उनके फैमिली मेंबर्स की क्वालिटी को इम्प्रूव करती है, बेहतर बनाती है। कैसे बेहतर बनाती है कि जो लोग किसी भी तरह की लाइफ थ्रेटनिंग डिजीजेस के साथ लड़ रहे हैं, जूझ रहे हैं, आप जो पैलिएटिव केयर टीम है, पैलिएटिव केयर नर्स है, जब उनकी केयर करती है, उनको एजुकेट करती है डिफरेंट प्रोस्पेक्टस से, तो उनकी जो लाइफ है वो आसान हो जाती है और जो सफरिंग आती है वो आराम से डील कर पाते हैं उसके साथ। दूसरा पार्ट है, पैलिएटिव केयर हेल्प्स थ्रू द प्रिवेंशन एंड रिलीफ ऑफ सफरिंग बाय मींस ऑफ अर्ली आइडेंटिफिकेशन एंड इम्पैकेबल असेसमेंट। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कि डेफिनेशन में बहुत क्लियरली बताया गया है। और पैलिएटिव केयर जो टीम होती है और खासकर से नर्स का जो रोल है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है पैलिएटिव केयर में। तो पैलिएटिव केयर क्या करती है, इलाज नहीं करती है लेकिन क्या करती है, हेल्प जरूर करती है कि जो भी सफरिंग है उससे प्रिवेंट किया जा सके पेशेंट को, या टाइमली उसको इंटरवीन करके उसका मैनेजमेंट किया जा सके। तीसरा पार्ट है, पैलिएटिव केयर हेल्प्स इन मैनेजमेंट ऑफ पेन एंड अदर सिम्टम्स प्रॉब्लम्स, जैसे कि फिजिकल है, साइकोसोशल है एंड स्पिरिचुअल है। जब हम पैलिएटिव केयर की बात करते हैं तो हम बात करते हैं कि एक टोटल पेन, टोटल पेन को, टोटल सफरिंग को हमें असेस करना है और टोटल पेन मैनेजमेंट करना है। बिफोर वर्किंग इन पैलिएटिव केयर, जब मैं भी पैलिएटिव केयर में काम नहीं करती थी तो मुझे भी यही समझ थी एज अ नर्स कि सिर्फ जो फिजिकल पेन है, नर्स का जो काम है उसको ध्यान देना होता है। लेकिन जब पैलिएटिव केयर में काम करना शुरू किया मैंने 18-20 साल पहले, तब मैंने ये जाना कि सिर्फ फिजिकल पेन ही पेन नहीं होता, लेकिन जो साइको सोशल पेन है, मतलब जो मानसिक पेन है, जो आध्यात्मिक पेन है और जो सोशल पेन है, उन सब को पैलिएटिव केयर एक ऐसी अप्रोच है जो सारे ही दर्द को पेशेंट और परिवार को, परिवार के ध्यान रखती है और उसके अनुसार उसका समाधान, उसका मैनेजमेंट करती है। अब पैलिएटिव केयर कैसे हेल्प कर सकती है, जो अभी मैंने बताया कि एक तो जो भी पेन हो रहा है, सबसे ज्यादा क्या है कॉमन सिम्टम पैलिएटिव केयर में कैंसर पेशेंट्स के साथ, वो होता है पेन। सबसे ज्यादा अगर लोग कंप्लेन करते हैं तो वो पेन के बारे में करते हैं, और पेन के साथ साथ अगर व्यक्ति को पेन है तो ना तो वो ठीक से खा सकता है, ना सो सकता है, वो इरिटेट होगा, वो और उसका जो बिहेवियर वो चेंज होगा, उसको भूखने लगेगी ठीक से। तो इसके पेन के साथ साथ और भी दूसरे सिम्टम्स जुड़ जाते हैं, दूसरे लक्षण भी जुड़ जाते हैं जिनका समाधान, जिनका मैनेजमेंट हम पैलिएटिव केयर में करते हैं। सो इस तरह से पैलिएटिव केयर मदद करती है। और क्या करती है पैलिएटिव केयर, रिलीफ करती है जो भी साइकोलॉजिकल और स्पिरिचुअल डिस्ट्रेस है। क्या करते हैं कि हम सुनते हैं पेशेंट, हम ज्यादा से ज्यादा सुनते हैं। जैसे हमारे पास, अगर मैं बात करूं कैन सपोर्ट की, तो हमारे पास जो टीम होती है, डॉक्टर, नर्स एंड काउंसलर, हमारे साथ तीन लोग होते हैं पैलिएटिव केयर टीम में। और हम क्या करते हैं कि पेशेंट की बात को सुनते हैं, टीम पहले सुनती है पेशेंट क्या कहना चाहता है, केयर गिवर क्या कहना चाहता है। सो बहुत बार
आप जरूरी नहीं है कि आप सब हर एक लक्षण का समाधान कर सके, हर एक जो समस्या उनके परिवार में हो रही है उसका समाधान कर सके, लेकिन आप क्या कर सकते हैं, आप सुन सकते हैं। अगर आप ध्यान से सुन रहे हैं, ऑथेंटिक लिस्टिंग जिसको हम कहते हैं, अगर आप वो कर रहे हैं तो आधी प्रॉब्लम्स जो है मरीज की और परिवार की दूर हो जाती है, क्योंकि एटलीस्ट उनको पता है कि कोई है जिसको मैं अपना दर्द अपनी तकलीफ शेयर कर सकती हूँ या शेयर कर सकता हूँ। सो ये पैलेटिव केयर जो और कहीं जगह नहीं होता, ये पैलेटिव केयर ये जो स्पेस है वो देती है और हेल्प करती है। ऑल्सो जो भी सोशल प्रॉब्लम हो रही है, जैसे कि कैंसर के कारण आप सुनेंगे बहुत बार क्या होता है कि जो नेबर्स होते हैं वो स्टिग्मेटाइज कर देते हैं, मतलब आइसोलेट करते हैं, कभी कभी फैमिली में या अड़ोसी पड़ोसी आना बंद कर देते हैं या रिश्तेदार आना बंद कर देते हैं। तो एक काउंसलर या नर्स जब काउंसलिंग करती है इस तरह के लोगों को, पेशेंट को या परिवार को, तो वो प्रॉब्लम भी हम दूर कर सकते हैं। सो पैलिएटिव केयर और क्या कर सकती है, इट्स नॉट अबाउट पुटिंग लाइफ इन टू डेज। हम जिंदगी बढ़ा नहीं सकते, ना जिंदगी बढ़ा सकते ना घटा सकते। बहुत बार आप सभी नर्सेस हैं यहाँ पर, कई बार सुना भी होगा जब पेशेंट्स बोलते हैं कि जैसे खासकर यंग पेशेंट्स होते हैं तो वो कहते हैं कि सिस्टर जी आप कुछ और साल मेरी जिंदगी के बढ़ा दो, क्योंकि मेरे बच्चे हैं छोटे हैं, अभी मुझे उनको स्टैंड करना है, मैं अभी मरना नहीं चाहती, राइट? तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं, हम किसी की जिंदगी को बढ़ा सकते हैं किसी की जिंदगी के दिन? नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि हम गॉड नहीं है। तो पैलिएटिव केयर ना तो जिंदगी को बढ़ाता है और ना घटा सकता है, आप किसी की जिंदगी में दिन ऐड नहीं कर सकते ना कम कर सकते, लेकिन अच्छी केयर अगर आप देते हैं, टोटल मैनेजमेंट करते हैं, सारे पेन का मैनेजमेंट करते हैं, सो ऑटोमेटिकली कुछ जिंदगी में दिन जरूर जुड़ जाते हैं। ये मैंने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस में देखा है। अब हम देखेंगे वन बाय वन की मेडिकल इश्यूज क्या है, उसका मैनेजमेंट, क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं और उनका मैनेजमेंट कैसे करना है, नर्सिंग भी देखेंगे और हम काउंसलिंग का भी देखेंगे। सो सबसे पहले मेडिकल मैनेजमेंट की अगर हम बात करें तो जैसे मैंने बताया कि पेन इज अ किंग ऑफ सिम्टम्स। सबसे ज्यादा जो अगर तकलीफ लोग अगर शिकायत करते हैं या अपनी समस्या बताते हैं अगर मरीज या परिवार डॉक्टर को और नर्स को, तो वो ये बताएंगे कि उनको दर्द है, हमारे मरीज को बहुत ज्यादा दर्द है। सो इसीलिए मैंने यहाँ पर लिखा है किंग ऑफ सिम्टम्स, पेन का ये सबसे ज्यादा अगर लोग कंप्लेन करते हैं तो वो पेन के बारे में। सो WHO के पेन लेटर के हिसाब से हमको पेन का मैनेजमेंट करना है, जो भी स्केल में पेन आया है 70%, 80% या 90%, तो उसके WHO के पेन लेटर के अकॉर्डिंग हम पेन मैनेजमेंट करेंगे, ये बहुत जरूरी है। और ये हम सब जानते हैं कि ओरल मॉर्फिन जो है वो हम कैंसर पेन के लिए यूज करते हैं, जिसको कि हम जो है गोल्डन ड्रग, जिसको हम गोल्ड स्टैंडर्ड भी मानते हैं पेन मैनेजमेंट में, एंड मॉडरेट टू सीवियर पेन के लिए हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और क्या है, और क्या क्या लक्षण हो सकते हैं मरीज को पेन के साथ साथ? नौजिया हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, और शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ मतलब सांस में समस्या आ रही है, और कभी मुंह में छाले हो रहे हैं, और कभी इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन, कभी कॉन्स्टिपेशन मतलब उनको पॉटी ठीक से नहीं आ रही है, और उनको जेनिटो यूरिनरी सिम्टम भी हो सकते हैं, कभी कभी खाना निकलने में परेशानी की समस्या बताते हैं, और कभी कभी न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स जैसे भूलने की समस्या इन बिटवीन, तो इस तरह के जो मेंटल कॉग्निटिव जो डिसऑर्डर होते हैं वो भी होने स्टार्ट हो जाते हैं, और कभी कभी ब्लीडिंग अगर वुंड है या बिकॉज ऑफ द कैंसर और बिकॉज ऑफ द डिजीज प्रोग्रेशन, इन सब का मैनेजमेंट हम पैलिएटिव केयर में कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात पैलिएटिव केयर में अप्रोच क्या होती है कि हम कभी मरीज को ये नहीं कहते कि हम कुछ नहीं कर सकते, हम हमेशा ये कहते हैं कि हम कुछ कर सकते हैं, जरूर कुछ कर सकते हैं आपके लिए। अगर आप हॉस्पिटल में बात करें, जब हम पेशेंट्स के साथ डील करते हैं, मैंने बहुत बार लोगों को सुना कि पेशेंट और उनके जो परिवार वाले हैं वो कहते हैं कि डॉक्टर ने बड़ी खराब से बात करी और बोला कि अब आप घर जाओ, घर ले जाओ, अब इनका इलाज नहीं हो सकता, ठीक है, अब कुछ नहीं हो सकता, आप घर ले जाकर देखभाल करो। लेकिन पैलिएटिव केयर क्यों डिफरेंट है, क्योंकि पैलिएटिव केयर में हम हमेशा ये कहते हैं कि हम कुछ जरूर कर सकते हैं, हम ये कभी नहीं कहते कि नहीं हम कुछ नहीं कर सकते। इतनी सारी सफरिंग मरीज को होती है तो हम उसके लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। सो मॉनिटरिंग ऑफ सिम्टम्स, एक तो पहचानना कि लक्षण क्या क्या हो रहे हैं, पहचानने के साथ साथ सही समय पर लक्षणों को पहचानना और उनका समाधान करना, उनका मैनेजमेंट करना, ये पैलिएटिव केयर हमें सिखाती है, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट होता है। एक तो सिम्टम की सिवियरिटी को जानना कि मतलब हम उसको प्रायोरिटाइज कर लें
कि कौन सा सिम्टम सबसे ज्यादा समस्या क्या है पेशेंट को, क्या दर्द है या ब्लीडिंग है या नोजिया है या कॉन्स्टिपेशन है, उसको प्रायोरिटाइज करें, प्राथमिकता दें कि सबसे पहली समस्या क्या है जिसकी वजह से पेशेंट परेशान है, तो उसके अकॉर्डिंग हम उसका मैनेजमेंट कर सकते हैं। और क्या कर सकते हैं मेडिकल इश्यूज, और क्या क्या हो सकते हैं कि जब, और एक बड़ी बात है कि पैलेटिव केयर सिर्फ हम लास्ट स्टेज में नहीं देते हैं, पैलेटिव केयर उन लोगों को भी दिया जा सकता है जिनका इलाज हो सकता है, और पैलेटिव केयर उन लोगों को भी दिया जा सकता है जिनको डॉक्टर्स कहते हैं कि अब आपका इलाज पूरा हो चुका है, आपकी बीमारी फैल चुकी है, अब इससे ज्यादा इलाज नहीं हो सकता, आप घर ले जाए। ठीक है, तो जो लोग क्यूरेटिव फेस में है, मतलब जिनको अर्ली स्टेज की बीमारी है, ठीक भी हो सकते हैं, या जो लास्ट स्टेज में है जो ठीक नहीं हो सकते, हम दोनों लोगों को ही पैलेटिव केयर दे सकते हैं। और ये डे वन से शुरू होना चाहिए, लेकिन अभी हिंदुस्तान में इतनी जानकारी नहीं है, पैलेटिव केयर के बारे में भी इतनी अवेयरनेस नहीं है, तो ये वाला कॉन्सेप्ट पेपर में तो है लेकिन बहुत जगह तक अभी ये नहीं पहुंचा है कि डे वन से ही पैलेटिव केयर शुरू करी जाए। सो अगर किसी का इलाज चल रहा है, अगर कोई क्यूरेटिव फेस में है पेशेंट, तो ऑफकोर्स उसको कीमोथेरेपी लगेगी, उसकी बीमारी के अकॉर्डिंग जो भी स्टेज है रेडिएशन भी लग सकता है, तो इनके साइड इफेक्ट बहुत होते हैं। इससे पहले पेशेंट को मेंटली प्रिपेयर करना है काउंसलिंग करके, ये नर्स का एक अहम रोल होता है, ये इम्पॉर्टेंट रोल है, राइट। तो जो भी इसकी वजह से जो साइड इफेक्ट पेशेंट को होते हैं इलाज के कारण, उसका समाधान करना ये भी नर्स का काम है डॉक्टर के साथ मिलके, तो ये भी एक मेडिकल इश्यू है जिसको आपको पहचानना, लक्षणों को पहचानना और उसका समाधान करना, उनका मैनेजमेंट करना टाइमली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर हम ये कहें कि बहुत से लोग पूछते हैं, जब मैं बहुत बार कैंसर अवेयरनेस कंडक्ट करती हूँ तो लोग पूछते हैं कि क्या कैंसर कोई स्पेसिफिक एज ग्रुप में है। सो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, किसी भी एज में कैंसर हो सकता है, तो कोई भी एज नहीं बची हुई है, या बच्चा या बूढ़ा या जवान या मिडिल एज का पर्सन की जिसको कैंसर नहीं हो सकता, क्योंकि हमें पता है कि इसका कोई डेफिनेट कॉज नहीं है, सो किसी को भी हो सकता है, राइट। तो इसीलिए अगर हमें ये भी ध्यान रखना है कि अगर किसी व्यक्ति को कैंसर है, उसके साथ साथ उसको और क्या कोई एग्जिस्टिंग डिजीज, कोई और कुछ और भी उसको प्रॉब्लम है, क्या उसको अस्थमा है, सीओपीडी, क्या उसको डायबिटीज है, क्या उसको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, या कोई और बीमारी है, राइट। तो उन्हें भी ध्यान में रखना है, सिर्फ आपको कैंसर पर ही फोकस नहीं करना है, बट जो को एग्जिस्टिंग डिजीज है जिसकी वजह से पेशेंट की कंडीशन डिटोरिएट हो सकती है, मतलब खराब हो सकती है, आपको उनको भी देखना है, नर्स का काम है कि वो भी देखना, डॉक्टर को टाइमली बताना, ताकि उन बीमारियों का इलाज भी साथ साथ चल सके, राइट। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्या हो सकता है कि हम क्या करते हैं कि जो सब्क्यूटेनियस मेडिकेशंस हैं उसका भी इस्तेमाल पैलेटिव केयर में बहुत होता है, मतलब अगर कोई पेशेंट ओरली नहीं ले पा रहा है दवाई और उसको बहुत ज्यादा उल्टी हो रही है, उसके सिम्टम कंट्रोल नहीं आ रहे हैं ओरल देने से, तो हम क्या कर सकते हैं, हम सबक्यूटेनियस, जब आप आगे सेशन इसका सुनेंगे तो उसमें डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन ये एक तरह का थेरेपी है, एक तरह है सबक्यूटेनियस मेडिकेशन जो हमारे यहाँ पे हम सेटअप में ज्यादातर बटरफ्लाई यूज करते हैं। सो जब ओरली कंट्रोल हम नहीं कर पाते हैं मुंह से गोली देने के द्वारा, अगर कंट्रोल नहीं हो रहा है कोई भी सिम्टम, फिर हम क्या करते हैं, इंजेक्टेबल पेशेंट को सबक्यूटेनियस रूट के थ्रू देते हैं। और क्या करता है पैलिएटिव केयर, help to improve quality of life and quality of death, very important। सिर्फ यही नहीं करता कि जो quality of life है उसी को improve करे, लेकिन जो quality of death है, अब आप सोचेंगे quality of death को कैसे improve करता है, तो palliative care, जो palliative care में workers होते हैं, चाहे वो nurse हो, चाहे doctor हो या counselor हो, शुरू से patient and परिवार को mentally भी prepare करते हैं, ताकि उनकी जो cancer की journey है वो smooth रहे, पेशेंट को एक डिग्निफाइड डेथ मिले। होता क्या है कि जब किसी को कैंसर डायग्नोसिस हो गया, नो मैटर चाहे वो गवर्नर भी क्यों ना रहा हो, अपनी जॉब में उसकी ये पोस्ट रही हो, लेकिन जब उसको कैंसर हो जाता है, सो हमारे इंडिया का जो एनवायरनमेंट है, जो मेंटेलिटी, वो क्या होता है, अब तक वो डिसीजन मेकर था व्हेन ही वाज अर्निंग, जब वो कमा रहे थे, जब वो जॉब पे थे, वो गवर्नर थे, उनके नीचे इतने लोग काम करते थे, लेकिन आज जब उनको कैंसर हो गया है तो क्या होता है कि परिवार उनके बिहाफ पर डिसीजन लेता है, ठीक है, वो खुद डिसीजन नहीं ले पाते, तो कभी कभी जो पेशेंट है उसके कारण मेंटली वो बहुत अफेक्टेड होते हैं कि अब उनको कोई परिवार में पूछता नहीं है, उनको डिसीजन में इन्वॉल्व नहीं किया जाता, उनकी कोई रिस्पेक्ट नहीं है,
तो इसकी वजह से क्या होता है कि उनकी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो अफेक्ट करती है। तो यहाँ जो पैलिएटिव केयर की टीम है वो इंटरवीन करती है ताकि, और जो भी सिम्टम है उसको अगर आप मैनेज कर रहे हैं तो जो क्वालिटी ऑफ जो डेथ है वो भी स्मूथ होगी, पीसफुल डेथ होगी। बाद में फैमिली ये नहीं कहेगा कि हमने ये नहीं किया, हम ये कर सकते थे, हम ये भी कर सकते थे, राइट। सो सिर्फ क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव नहीं करती है लेकिन क्वालिटी ऑफ डेथ भी पेशेंट को पैलिएटिव केयर प्रोवाइड करती है। और क्या है कि एंड ऑफ लाइफ केयर जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही क्रूशियल है, क्योंकि बहुत सारे मल्टीपल सिम्टम एक साथ, बहुत सारे सिम्टम पेशेंट्स को आते जाते हैं और परिवार परेशान हो जाता है। सो उनका नर्सिस को उसको पहचानना, परिवार को एजुकेट करना कि क्या करना है अगर पेशेंट बेड रिडन हो जाए या उसको नौजिया भी हो रहा है, उसको कॉन्स्टिपेशन भी हो रहा है, उसको पेन भी है, उसको वुंड भी है, उनको सबको साइड बाय साइड कैसे मैनेज करना है ये भी हम पैलिएटिव केयर में सीखते हैं। ये नर्स का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, मेकिंग एंड ऑफ लाइफ पेन फ्री एंड स्मूथ। ओवरऑल हमारा एम क्या है, हमारा एम ये है कि हम पेशेंट की जो लाइफ है, जो उसकी जर्नी है वो पेन फ्री रहे, उसकी जो सफरिंग है, जो सिम्टम्स हैं, ज्यादा से ज्यादा सिम्टम्स हम मैनेज करें। हम ये नहीं कहते कि हम सारे सिम्टम्स मैनेज कर सकते हैं पैलिएटिव केयर में, सारे हो जाते हैं मैनेज, ऐसा भी जरूरी नहीं होता, क्योंकि कई बार बहुत प्रॉब्लम्स आती है पेशेंट को तो हम सब कुछ मैनेज नहीं कर पाते, क्योंकि जब डिजीज ज्यादा बढ़ जाती है, बीमारी ज्यादा बढ़ जाती है तो सिम्टम बहुत ज्यादा बार बार बहुत प्रॉब्लम्स पेशेंट को आती है, बट काफी सिम्टम हम मैनेज कर पाते हैं तो एक पेन फ्री और एक स्मूथ लाइफ हम पेशेंट को दे सकते हैं। Somebody is raising hand and questions. Shall I take at the end or my voice is clear? Okay. You'll take the questions at the end. All right. और क्या काम करता है और पैलिएटिव केयर कैसे हेल्प करता है कि जो हॉस्पिटलाइजेशन है, मतलब हॉस्पिटल की विजिट जो है वो कम से देता है, मिनिमाइज करता है, मतलब हर एक छोटी प्रॉब्लम के लिए, हर एक छोटी सफरिंग के लिए पेशेंट को अस्पताल दौड़ने का जरूरत नहीं है। और अगर वो बार बार अस्पताल नहीं दौड़ेगा तो ऑटोमेटिकली जो फाइनेंशियल जो मतलब कॉस्ट है, जो खर्चा है वो भी कम हो जाएगा। अगर पेशेंट बार बार हर एक छोटी चीज के लिए अस्पताल जाएगा तो खर्चा भी ज्यादा होगा। तो पैलिएटिव केयर की जो नर्सेस हैं वो पेशेंट और केयर गिवर को इतना ट्रेन करती हैं, इतना कॉन्फिडेंस दिला देती हैं कि वो जो सिम्टम है वो घर पे आराम से मैनेज किया जा सके, उनको बार बार अस्पताल दौड़ने की जरूरत ना पड़े। क्योंकि आपको पता है कि जो कैंसर का ट्रीटमेंट है वो बहुत ही महंगा होता है और जो भी मैनेजमेंट है वो भी बड़ा महंगा होता है। तो हम कोशिश करते हैं कॉस्ट इफेक्टिव केयर देने के लिए, सस्ते से सस्ता और अच्छे से अच्छा जो मैनेजमेंट है वो घर पर पेशेंट को हम या हॉस्पिस में हम दे सके। ये पैलिएटिव केयर का एम होता है। जो भी सवाल पेशेंट या केयर गिवर पूछ रहा है नर्स को, उसका डॉक्टर या नर्स को उनका जवाब देना, जो पैलिएटिव केयर टीम है उसको इम्पोर्टेंट है कि वो उनके क्वेश्चंस के आंसर दे। इनकेस अगर आपको उसका जवाब नहीं आता, अगर आपके साथ डॉक्टर नहीं है तो आप पूछ सकते हैं कि मैं बाद में अपनी सीनियर सिस्टर से या डॉक्टर से पूछकर आपको बताऊंगी। तो उससे क्या होता है कि उनको कॉन्फिडेंस और उनका आत्मविश्वास बढ़ता है एक अच्छी केयर करने के लिए अपनी पेशेंट की। सो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो भी सवाल हो सकता है कि शायद आपके लिए वो सब जो क्वेश्चंस हैं वो सेंसिबल ना, लेकिन पेशेंट और परिवार के लिए वो जरूरी है वो सवाल जो आपसे पूछ रहे हैं। बहुत बार लोग पूछते हैं कि कितने दिन रह गए हैं इनके पास, जब लोग केयर करते करते परेशान हो जाते हैं या सफरिंग को देख देख के परेशान हो जाते हैं तो जो परिवार है वो पूछता है कि कितने दिन रह गए हैं, कब तक ये ऐसे रहेंगे। अगर फंगेटिंग वुंड है तो वो पूछते हैं कि क्या ठीक हो जाएगा, ये वुंड ठीक हो जाएगा, तो वो आपसे बार बार पूछते हैं क्योंकि वो सच सुनना चाहते हैं। बट एक तरीका है, देर इज अ वे, जैसे भी हम जो भी हम न्यूज देते हैं, बैड न्यूज तो हम देते हैं बट एक प्रॉपर वे में कम्युनिकेट जब हम करते हैं तो उस लोग आसानी से उसको अडेप्ट करते हैं, उसको आसानी से डाइजेस्ट करते हैं। ओके, वो नहीं होते, हाइपर नहीं होते, एंशियस नहीं हो जाते उसको सुन के, अगर आप तरीके से बता रहे हैं और आपकी सपोर्ट उनके साथ में है। सो नर्स के पर पूरा बेस्ड होता है पैलिएटिव केयर, इसलिए हम बोलते हैं कि नर्स जो है एक बैकबोन है पैलिएटिव केयर की, रीढ़ की हड्डी कहते हैं ना, रीढ़ की हड्डी हमारे बॉडी में इंपॉर्टेंट है। सो सेम, सो नर्स यहाँ पे एक बैकबोन है पैलिएटिव केयर में, उसके पर सारा का सारा पैलिएटिव केयर डिपेंड करता है कि वो कैसे एजुकेट कर रही है, वो कैसे केयर कर रही है अपने पेशेंट एंड केयर गिवर की। सो लाइफ को आसान बनाना, ये पैलिएटिव केयर नर्स का काम होता है, जो भी सफरिंग है उनको कम करना और उनका समाधान करना। और क्या करती है पैलिएटिव केयर मेडिकल मैनेजमेंट में, और हम क्या क्या कर सकते हैं? हेल्पिंग पेशेंट एंड फैमिली टू नो द डायग्नोसिस एंड प्रोग्नोसिस। जब हम ट्रेनिंग करते हैं तो हम ये जरूर बताते हैं नर्सेस को कि टाइमली
डायग्नोसिस एंड प्रोग्नोसिस बताना पेशेंट एंड फैमिली को, जो ठीक हो सकता है वो भी, जिसका इलाज अब नहीं हो सकता, बीमारी बढ़ गई है, और एंटिसिपेट करते हुए कि आगे फ्यूचर में इस कैंसर के इस स्टेज की वजह से क्या परेशानी आ सकती है, ये बताना इम्पोर्टेंट है. ओके, ताकि ऑल ऑफ सडन अगर कुछ डिटोरिएट हो जाए कंडीशन, तो केयर गिवर आपको क्या करेंगे, आपको गुस्सा करेंगे, आपने तो बताया नहीं, ये तो बिल्कुल पिछले हफ्ते तक ठीक चल रहे थे, खाना पीना खा रहे थे, अभी अचानक से कैसे डेथ हो गई, या अचानक से बेड रिडन कैसे हो गई, तो वो आपको बोलेंगे बिकॉज आप इन्वॉल्व हैं, ज्यादा समय आप स्पेंड करते हो पेशेंट के साथ में. तो बहुत जरूरी है नर्स को पेपर सारे चेक करना अच्छी तरीके से, पेशेंट के क्या दवाई चल रही, क्या टेस्ट हुआ, क्या डायग्नोसिस है, क्या स्टेज चल रही है, प्रोग्नोसिस क्या है, पुअर है, बताना जरूरी है पेशेंट को और परिवार को. परिवार को अगर परिवार खुद बता सकता है अपने पेशेंट को, बहुत अच्छी बात. अगर वो आपकी हेल्प चाहते हैं कि जी आप बता दीजिए, तो आप जरूर बताएं. तो जैसे मैंने कहा, जब कम्युनिकेशन की क्लास आप पढ़ेंगे, तो आप वहां पे आपको बताया जाएगा कि आप कैसे बताएंगे. और क्या हो सकता है मेडिकल मैनेजमेंट में, कि जरूरी है अगर कोई पेशेंट क्यूरेटिव फेस में है, इलाज चल रहा है, तो जो पैलिएटिव केयर टीम का जो डॉक्टर है उसको कोलैबोरेट करना चाहिए ऑन्कोलॉजिस्ट के साथ. पैलिएटिव केयर में हम ये नहीं करते कि जो इलाज अस्पताल से चल रहा है वो हमने बंद कर दिया और अब हमने अपना ट्रीटमेंट चलाना है, ऐसा नहीं है. पैलिएटिव केयर क्या करती है, हेल्प करती है साइड बाय साइड. जो ऑन्कोलॉजिस्ट ट्रीटमेंट कर रहे हैं वो तो चलेगा साथ में, अगर कोई क्यूरेटिव फेस में है या कीमो चल रही है, आरटी चल रही है, आप उसको बंद नहीं करोगे. लेकिन आप क्या करोगे, उसकी वजह से जो पेशेंट को सफरिंग हो रही है, चाहे मेंटल या फिजिकल या सोशल, उसको आप समाधान करोगे, ये आपका काम है. तो इंटीग्रेट करना पैलिएटिव केयर विद कैंसर ट्रीटमेंट, ये बहुत ही आज की नीड है, ये जरूरी है कि आप ये जरूर जानें कि पेशेंट का इलाज कहाँ से चल रहा है, क्या इलाज चल रहा है, कौन डॉक्टर है, और उनके साथ भी उनको कॉन्टेक्ट में रहना है, और साइड बाय साइड आप जो है पैलिएटिव केयर करते रहेंगे. मतलब जो भी सिम्टम बीमारी की वजह से, इलाज की वजह से पेशेंट को हो रहे हैं, उसका आप समाधान करते रहेंगे. क्यूरेटिव ट्रीटमेंट, जैसे मैंने कहा कि अगर किसी का इलाज हो रहा है क्यूरेटिव फेस में, अर्ली स्टेज में, स्टेज वन एंड टू, समटाइम्स स्टेज थ्री ऑल्सो, तो आपको उसको बंद नहीं कराना है, वो चलता रहेगा इलाज पेशेंट का, पर जो भी उनको सफरिंग आ रही है, जो भी समस्या आ रही है, वो आपको साथ साथ पैलिएटिव केयर उनको प्रोवाइड करना है. हेल्पिंग पेशेंट्स एंड फैमिलीज टू अवॉइड फ्यूटाइल इंटरवेंशन एट द एंड ऑफ लाइफ, ये एक बड़ा इश्यू है यहाँ पर पैलिएटिव केयर में जो कैंसर पेशेंट्स होते हैं, बिकॉज कैंसर अपने आप में एक बिजनेस भी है, राइट. क्योंकि जब लोगों को ये बीमारी हो जाती है, तो खासकर से जो प्राइवेट हॉस्पिटल हैं, वो अननेसेसरी अगर सर्जरी हो सकती है, नहीं हो सकती है, एज भी कुछ नहीं देखते हैं वो, लेकिन उन्हें जो करना होता है वो करते हैं, और वो इतना ब्रेन वॉश कर देते हैं पेशेंट का और केयर गिवर का, वो लोग सोचते हैं कि ठीक हो जाएगा, और लोग पैसा लगाते हैं बहुत कि हमारा मरीज ठीक हो जाए, और हर एक चीज के लिए हॉस्पिटल भागते हैं, और जब उनको जरूरत नहीं है हॉस्पिटल जाने की, तभी भी पेशेंट को हॉस्पिटल ले जाते हैं, और फिर एंड क्या होता है कि पेशेंट की जो डेथ है वो आईसीयू में वेंटिलेटर पे होती है, जो कि पैलिएटिव केयर ये हमें नहीं सिखाता. पैलिएटिव केयर में हम ये बताते हैं कि पेशेंट ज्यादा से ज्यादा समय अपने घर में, अपने परिवार के साथ, अपने लव्ड वन के बीच में रहे. जो भी लक्षण उसको हो रहे हैं, नर्स उसको सिखाए, एजुकेट करे परिवार को, और डॉक्टर जो भी मेडिकल मैनेजमेंट है वो करे, तो पेशेंट घर पे ही आराम से रह सकता है, और उसके सभी सिम्टम का जो समाधान है, जो निवारण है, वो घर पे ही हो सकता है. सो हमें हॉस्पिटल भेजने का जरूरत नहीं है, जब तक कि हमें, अगर हमको लगता है पेन बहुत ज्यादा हो रहा है, तो पैलिएटिव रेडियोथेरेपी ब्लीडिंग के लिए, या कीमो, हमें पैलिएशन जो हम जिसको कहते हैं, उसके लिए हमें अगर भेजने की जरूरत है, जब डॉक्टर एडवाइस करे तभी हम भेजें, अदरवाइज छोटी छोटी चीजों के लिए अस्पताल भेजने का जरूरत नहीं है. तो फ्यूटाइल इंटरवेंशन वही है कि पेशेंट को आपने वेंटिलेटर पर डाल दिया और डेथ भी वहीं हो गई, और केयर गिवर ना देख पाए, या पेशेंट की जो लास्ट विश थी वो बता भी नहीं पाया, ना वो पूरी हो पाई, राइट. तो ये हमें अवॉइड करना है कि अननेसेसरी हॉस्पिटल जो इंटरवेंशन है ये अवॉइड होना चाहिए, क्योंकि उससे क्या होता है, एक फिजिकल, मेंटल, सोशल, फाइनेंशियल सारा स्ट्रेस परिवार, पेशेंट और परिवार के ऊपर आता है. अगर मरीज को ये पता है कि मैं ठीक ही नहीं हो सकता, तो क्यों उसको अननेसेसरी इंटरवेंशन की जाए, वो तो ऑलरेडी तकलीफ में है, उसको सफरिंग है, और हम और इलाज जबरदस्ती का देख के उसकी सफरिंग को और बढ़ा रहे हैं, और उसकी जिंदगी के दिनों को भी कम कर रहे हैं. शायद वो 3 महीने सर्वाइव कर सकता था, लेकिन अननेसेसरी इंटरवेंशन के कारण वो शायद 1 महीने में ही उसकी डेथ हो गई. तो फ्यूटाइल इंटरवेंशन जो है वो अवॉइड होनी चाहिए. और हमें
बहुत इम्पोर्टेंट है जो पैलेटिव केयर टीम है ये बताना कि पेशेंट को अंत के दिनों में आईसीयू में एडमिट ना कराए, उसकी जरूरत नहीं है। जो मैंने कहा फ्यूटाइल इंटरवेंशन की, वेंटिलेटर पे डालने की, आईसीयू में डालने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि कुछ मैजिक नहीं होने वाला, चमत्कार नहीं होने वाला। हेलो सविता, योर वॉइस इज नॉट ऑडिबल। आई थिंक हर नेट इज। हेलो सविता मैम, आई थिंक वी हैव लॉस्ट हर। हां या या को हैंडल कर सकता है, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि पैलिएटिव केयर में सिर्फ पेशेंट का दर्द नहीं है, दर्द के अलावा भी बहुत सारा पेशेंट्स को प्रश्न है। जैसे कि हम लोग बताना चाहते हैं कि अगर एक पेशेंट को दर्द है, लेकिन दर्द के अलावा पेशेंट को बहुत मानसिक प्रॉब्लम भी हो सकता है। जैसे कि वो सोचता हो कि अगर मैं मर गया, गुजर गया, मेरा परिवार का क्या होगा, मेरा बेटी का शादी क्या हो जाएगा, मेरा बच्चे का पढ़ाई, ऐसे बहुत सारा चीजें हैं। और उनका मन में जब बीमार होता है ना, वो भी जो बीमारी ठीक नहीं हो सकता, ऐसे सोचने के टाइम उन लोग ये सब सोचता है। तो वो पेशेंट को सिर्फ दर्द को हम लोग इलाज करने से नहीं होता है, लेकिन पेशेंट से बात करना पड़ता है ताकि उनका मन में जो भी प्रॉब्लम है, जो भी दुख है, वो हमसे वो पेशेंट शेयर कर पाएगा। और उसी दौरान हमको पेशेंट को अच्छा से सपोर्ट भी कर पाएंगे हम, क्योंकि दर्द तो है, लेकिन सिर्फ दर्द नहीं है ना, उनका मन का दर्द कौन कम करेगा? मन का दर्द भी तो कम करना है ना, है? सोशल प्रॉब्लम्स होगा, वो भी तो हम लोगों का हैंडल करना पड़ेगा। तो पैलिएटिव केयर में हम लोग ये देखता है कि पेशेंट को सिर्फ शारीरिक नहीं है, लेकिन उसका मानसिक, सामूहिक और आत्मीय जो भी प्रॉब्लम है उनमें, उसमें भी हम लोगों को कुछ तो करना पड़ेगा। और दूसरी एक ये भी है कि जैसे कि हम लोग पहले से, सिर्फ कैंसर पेशेंट्स के लिए नहीं है पैलिएटिव केयर। पैलिएटिव केयर हर तरह ऐसे पेशेंट्स को देना पड़ता है जो बहुत बीमार है और उनका जिंदगी आगे की तरफ इलाज की वजह से ठीक नहीं हो पाता, उनके लिए भी पैलिएटिव केयर बहुत जरूरी है। सिर्फ कैंसर पेशेंट नहीं है, कैंसर पेशेंट के अलावा आप सोच लो स्ट्रोक पेशेंट, हेमिप्लीजिया, पैराप्लीजिया पेशेंट, उनको भी तो चाहिए। जैसे कि रीनल डिजीज पेशेंट्स है, ठीक है, उनको भी पैलिएटिव केयर चाहिए। लंग पेशेंट, लंग का जो प्रॉब्लम्स होता है, श्वास का जो प्रॉब्लम होता है, सीओपीडी जैसे है, उनको पैलिएटिव केयर जरूरी है। सो ये सिर्फ ये अंत का नहीं है, पेशेंट को जैसे हम लोग पहले बार मिलता है वहां से पैलिएटिव केयर हम लोग शुरू कर सकता है। तो ये ध्यान में रहे, सिर्फ कैंसर पेशेंट्स के लिए नहीं है, हर तरह ऐसे जो पेशेंट है जो बहुत बीमार है और इनका इलाज नहीं होगा आगे, वो सब पेशेंट्स को पैलिएटिव केयर चाहिए। जैसे कि आपने डायबिटिक पेशेंट्स को लिया, डायबिटिक पेशेंट्स का इलाज होता है, शायद पेशेंट इंसुलिन लेता होगा, नहीं है तो दवा लेता होगा, लेकिन पेशेंट को बहुत बड़ा घाव है, एक वूंड है, उसके लिए हम लोगों को फोकस करना पैलिएटिव केयर, वो वूंड की तरफ फोकस करके पेशेंट का वो वूंड को कैसे ड्रेस कर सकता है, कैसे क्लीन कर सकता है, ये सब हमको उनका फैमिली को भी सिखाना पड़ता है, ताकि जब उन लोग घर वापस जाएगा, उन लोग पेशेंट का मतलब उनका जो भी है घर में बीमार, उनको देखभाल कर सकता है, ठीक है। जैसे भी एक पेशेंट का ले लो, कुछ नहीं है, बेडरिडन पेशेंट जो बहुत बीमार की वजह से बेडरिडन हो गया, नहीं तो स्ट्रोक की वजह से बेडरिडन हो गया, ठीक है, वो पेशेंट को बहुत सारा जरूरियां हैं, जैसे कि नाक से ट्यूब लगाया होगा खाना पीने खाने के लिए, यूरिन जाने के लिए ट्यूब लगा कर रखा होगा, कैथेटर लगा कर रखा होगा। सो ऐसे वाला पेशेंट को भी पैलिएटिव केयर का बहुत बहुत जरूरी है, और उनको उस टाइम हम लोगों को सिखाना पड़ेगा कि पेशेंट को कैसे फीड देना पड़ता है, कब फीड देना पड़ता है, क्या क्या दे सकता है। कैथेटर डालो तो यूरिनरी कैथेटर डालते हो, यूरिनरी कैथेटर को हम लोग कैसे केयर दे सकता है, उनका परिचरण कैसे होता है, और वो कब चेंज करना है, कब हम लोग पैलिएटिव केयर को बुलाना है, क्या क्या मुश्किल होता है वो ट्यूब लगाने से, और वो मुश्किलों का हम लोग कैसे फेस करेंगे,
कैसे प्रिवेंट करेगा. सो ये सब में पैलिएटिव केयर फोकस करता है. सो आप लोगों का अभी समझ में आ गया होगा कि पैलिएटिव केयर सिर्फ कैंसर पेशेंट्स के लिए नहीं है, हर तरह का पेशेंट्स को पैलिएटिव केयर चाहिए. जैसे आप बच्चे को भी ले लो जो फिजिकली चैलेंज, बहुत सारा बच्चे लोगों, सेरेब्रल पाल्सी बच्चे लोगों, ल्यूकेमिया बच्चे लोगों, ठीक है, उनको भी कभी कभी दर्द की वजह से और कोई अदर दूसरा जो सिम्टम्स है वो प्रॉब्लम की वजह से उनको पैलिएटिव केयर देना पड़ता है. और उनके साथ ही परिवार को भी देखना पड़ता है, क्योंकि जब एक आदमी बीमार होता है सिर्फ वो बीमार नहीं है, उनके साथ साथ उनका फैमिली भी बीमार हो जाता है. बीमार यानी मतलब मेंटली और फिजिकली उनको भी ये बहुत सारा प्रॉब्लम्स रहता है, तो उनको भी देखभाल करना पड़ता है. तो उनको भी हमारा सपोर्ट बहुत जरूरी है. सो ये सिर्फ पेशेंट्स के लिए नहीं है, उनका भी हम लोग सपोर्ट देना चाहिए. एक्सक्यूज मी, सविता हैज कम बैक दिया? नो, नॉट एट. सविता मैम इज क्राइंग स्लोली, शी हैड सम इश्यूज विद हर लैपटॉप, शी विल जॉइन अस सून. So we will wait for her and then we will start with the presentation. Or how long it will? Did you have a talk to her? Yes, ma'am. I just called her. She will log in now. So patients का परिवार को हम लोग patients का परिवार को भी साथ में लेकर चलना पड़ता है. पेशेंट्स का परिवार को सिखाना पड़ता है कैसे एक पेशेंट को देखभाल कर सकता है, कैसे एक घाव होने से कैसे उसको ड्रेसिंग कर सकता है, कैसे नहलाना है पेशेंट को. बहुत सारा ऐसे लोग हैं जिनको मालूम नहीं पेशेंट को कैसे बात देना पड़ता है, उनको ये भी मालूम नहीं है कि पेशेंट को कैसे हम लोग बेडशीट वगैरह कैसे चेंज कर सकता है. पेशेंट बिस्तर में है लेकिन बहुत मुश्किल होता है उन लोगों को पेशेंट का चेंज करने के लिए उनका बेडशीट. तो हम एज ए नर्स हम उनको सिखा सकता है कि कैसे उनका बेडशीट, पेशेंट बिस्तर में है कोई बात नहीं, बहुत आसान तरीका है कैसे बेडशीट, हम लोग सब सीखा है नर्सिंग में कैसे ऑक्यूपाइड बेड बना सकता है. तो उसके बारे में हम लोगों को बात करना पड़ेगा, ये सब पैलिएटिव केयर में होता है. ओके, सविता हैज जॉइंड. ओके, सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस, लैपटॉप गॉट हैंग. Start updating in between. Continue. All right. So this I have explained. Okay. So unnecessary intervention end of life में avoid करना है, क्योंकि उससे financial constraint patient के और family के ऊपर पड़ता है. और कभी कभी क्या होता है कि जो भी उनकी hard and save money होती है वो सब खर्च कर देते हैं सिर्फ ये सोचकर कि किसी तरह से हमारा patient ठीक हो जाए. अगर सही information उनको नहीं दी जाएगी सही समय पर तो ये सारी जो प्रॉब्लम है वो आती है. तो बहुत जरूरी है पैलिएटिव केयर नर्स को, पैलिएटिव केयर टीम को सही जानकारी, सही इंफॉर्मेशन पेशेंट और परिवार को देना, ताकि वो जो ये अननेसेसरी जो हैसल्स हैं इनसे वो अपने आप को बचा सके. तो अगर पेशेंट ठीक, इलाज उसका नहीं हो सकता तो अस्पताल हमने क्यों भेजना है, क्यों उसको आईसीयू में डालना है, क्यों वेंटिलेटर पे डालना है, ऐसा कि वो अंत समय पे अपने परिवारजनों से मिल ना सके. फिर क्या होता है कि वो पूरा जिंदगी भर का दुख परिवार के मन में रह जाता है कि मैंने लास्ट में उनको नहीं देखा, पता नहीं क्या कहना चाहते थे, पता नहीं कुछ खाया होगा नहीं खाया होगा, और कोई उनकी इच्छा थी जो हम पूरी नहीं कर पाए. तो बहुत इंपॉर्टेंट है पैलिएटिव केयर में हर एक एस्पेक्ट जो होता है, चाहे वो साइको सोशल हो या स्पिरिचुअल हो या फाइनेंशियल हो या मेडिकल नर्सिंग हो, हम सबको ध्यान में रखते हैं, हर एक चीज को ध्यान में रखते हैं पैलिएटिव केयर टीम. इसीलिए हम कहते हैं कि हम टोटल केयर, पैलिएटिव केयर में हम टोटल केयर, जिसको हम होलिस्टिक अप्रोच भी बोलते हैं, हम होलिस्टिक अप्रोच प्रोवाइड करते हैं पैलिएटिव केयर में. और क्या हो सकते हैं मेडिकल इश्यूज और मैनेजमेंट, कि डॉक्टर को हमेशा अवेलेबल होना चाहिए. अगर मैं बात करूँ होम केयर की, तो जैसा हमारे यहाँ पे क्या होता है कि डॉक्टर्स ड्यूटी पे तो 9 to 5 अपनी ड्यूटी पे तो फोन उठाते ही हैं, बट आफ्टर 5 o'clock और ड्यूरिंग सैटरडे एंड संडे जब हमारा ऑफ होता है, तभी भी डॉक्टर और नर्स का जो ऑफिशियल फोन है वो हमेशा ऑन होता है, ताकि पेशेंट को अगर कोई तकलीफ है तो परिवार जो है कॉल कर सकता है कभी भी. और वो ज्यादातर चीजें फोन पे मैनेज हो जाती हैं, तो जरूरत नहीं पड़ती हॉस्पिटल भेजने की. अगर आप पैलिएटिव केयर एक अच्छी टीम है, अपने पेशेंट का अच्छा मैनेजमेंट कर रहे हैं,
तो आपको हॉस्पिटल इंटरवेंशन की भेजने की जरूरत नहीं पड़ती। हाँ, कोई इमरजेंसी है, ब्रीडिंग है, ब्रेथलेसनेस हो गई, सांस पे पेशेंट नहीं ले पा रहा है, ट्रिकियोस्मी का जरूरत है, ऑफकोर्स आपको भेजना पड़ेगा। तो कुछ सर्टन कंडीशंस हैं जहां पे आपका डॉक्टर जब एडवाइस करता है तब आप जरूर भेजेंगे। तो मॉनिटरिंग जो है आपके पेशेंट की, क्या सिम्टम हो रहे हैं, पहले क्या थे, कौन सा सिम्टम ज्यादा तकलीफ दे रहा है पेशेंट को, उनको रेगुलर मॉनिटर करना और अकॉर्डिंग एडवांस केयर प्लानिंग जो होती है, आपका मैनेजमेंट जो आप प्लान बना रहे हैं वो जरूरी है कि क्या सिम्टम सबसे ज्यादा परेशान कर रहा है उसको सबसे पहले मैनेज किया जाए। डिप्रेशन स्क्रीनिंग, बिकॉज बहुत सारे लोग क्या होता है जब सुनते हैं ये शब्द कि उनको कैंसर हो गया, बहुत बार लोग शॉक में चले जाते हैं, बहुत बार लोग डिप्रेस हो जाते हैं, सुसाइड करने का कोशिश करते हैं और कर भी लेते हैं, ऐसा भी नहीं है। जब वो देखते हैं एक तो ये बीमारी हो गई, फिर परिवार में कोई देखभाल नहीं कर रहा, कोई उनकी केयर नहीं कर रहा, तो क्या होता है कि मुझे रिसेंटली अभी हमारा एक ऐसा केस हुआ था, बट हम उसको टाइमली प्रिवेंट कर पाए कि जो पेशेंट है वो फीमेल पेशेंट थी है मतलब अभी, और उनके घर में शादी थी, मतलब उनकी जो छोटी छोटा ब्रदर लॉ है उसकी शादी होनी थी, जिसकी वजह से उनकी मदर लॉ, उनका हस्बैंड और एक बेटी है 4 साल की, वो सब शादी में बिजी हो गए। सो शादी में बिजी होने के कारण पेशेंट को टाइम से खाना देना या उसकी दवाई देना वो नहीं कर पाए, क्योंकि सब लोग शादी में बिजी थे। तो पेशेंट को इस चीज का बहुत फील हुआ, उसको बहुत दुख हुआ इस चीज का कि मतलब मैं, मुझे अब बीमारी होगी तो मेरा कोई वैल्यू नहीं है, जो नया आने वाला व्यक्ति है, जो उसकी देवरानी जो आने वाली है आई नहीं है अभी, उसके लिए सब तैयारियों में बिजी है। और फिर उसने सोचा कि वो कुछ ना कुछ कर लेगी क्योंकि उसको इतना तकलीफ है और वो उसको देखने वाला कोई नहीं है, उसको इग्नोर कर रहे हैं, तो उसने ये सोचने लगी कि मैं सुसाइड कर लूं। और फिर जब हमारी टीम गई, उससे बात की, पूछा, क्योंकि कुछ क्लूज होते हैं बात करते वक्त में जिससे पता चलता है कि क्या पेशेंट डिप्रेशन में तो नहीं जा रहा है, राइट, मानसिक अवसाद का शिकार तो नहीं हो रहा है, तो उससे पता चला। और फिर हमने उसको टाइमली इंटरवीन किया, शाम को भी ड्यूटी के बाद भी काउंसलर ने, सीनियर काउंसलर ने उससे बात की, समझाया उसको। और जैसे बेटी को आना, जो उसकी सास है, बेटी को उसके पास जाना बंद कर दिया था, तो जिसकी वजह से वो और भी गुस्से में आ गई थी और बहुत परेशान थी, और उसने सोचा जीने का कोई फायदा नहीं जब किसी को मुझसे कोई मतलब ही नहीं है, इसीलिए वो प्लान कर रही थी कि मैं आत्महत्या कर लूं। ओके, लेकिन फिर जब टाइमली हमारे टीम ने इंटरवीन किया, उसको लगातार 2-3 दिन काउंसलिंग करी, विजिट करने गए डेली, उसके बाद आप पेशेंट ठीक है और उसकी मेडिसिन भी स्टार्ट की डॉक्टर ने, तो आप वो पेशेंट ठीक है। सो बड़ा जरूरी होता है कि डिप्रेशन का को देखना, उसको पहचानना, और कुछ क्लूज होते हैं जब पेशेंट या बात कर रहा है तो उसको पहचानना कि क्या ऐसी बात तो नहीं कर रहा है कि कहीं उसको डिप्रेशन तो नहीं हो रहा है, कुछ ऐसा प्लानिंग तो नहीं कर रहा है, क्योंकि लोग ये शब्द को सुनकर ही आधा खत्म हो जाते हैं अंदर ही अंदर कि उनको ये बीमारी हो गई और अब उसके साथ तकलीफ होती है या अगर ठीक नहीं हो सकती, तो ये बहुत ही अपना आप है। और हमेशा मरीज हर दिन ये इसको सुनकर मरता है कि मुझे ये बीमारी है, मुझे कैंसर हो गया। ओके, चाहे वो ठीक भी हो जाए तभी भी उसको ये डर होता है कि दोबारा ना हो जाए, अगर ठीक भी होने वाली स्टेज में भी है तभी भी लोग सवाल करते हैं कि दोबारा तो नहीं हो जाएगा, कब हो जाता है दोबारा, कितने दिन में हो जाता है दोबारा। सो डिप्रेशन की स्क्रीनिंग करना एंड टाइमली इंटरवीन करना सुसाइड से प्रिवेंट कर सकता है, मैनेजमेंट करना समय से अगर डॉक्टर और नर्स और काउंसलर इंटरवीन करेंगे तो इसको बचाया जा सकता है, आप डिप्रेशन में जाने से पेशेंट को बचा सकते हैं। सो अच्छी पैलिएटिव केयर अगर आप प्रोवाइड कर रहे हैं तो आप ये सारी परेशानियों से पेशेंट को बचा सकते हैं। और जैसे मैंने पहले भी बताया कि अर्ली डायग्नोसिस और प्रॉम्प्ट मैनेजमेंट, जो भी सिम्टम हो रहा है उसका समाधान जितनी जल्दी मैनेजमेंट किया जाए, जो भी परेशानी पेशेंट को हो रही है, तो वो पैलिएटिव केयर इमरजेंसी होने से बचा सकता है। ओके, और मैनेजमेंट ऑफ साइड इफेक्ट ऑफ द ड्रग्स, अगर कोई दवाई दे रहे हैं जैसे कि कीमो और मैंने बात करी और रेडियोथेरेपी के, अगर उसके साइड इफेक्ट हो रहे हैं उनको भी मैनेज करना है, क्योंकि बहुत ही पेशेंट होपलेस हो जाते हैं, पेशेंट के साथ साथ केयर गिवर भी, जब वो देखते हैं कि हमारा लव्ड वन, जो हमारा फैमिली मेंबर है, उसको कैंसर हो गया, उसका इलाज चल रहा है, लेकिन कीमो की वजह से अब खाना नहीं खा पा रहे, तो वो भी गिल्ट में खाना नहीं खाते, उनको लगता है ये तो खाने रहे, हम कैसे खाना खा रहे, वो नहीं सो रहे तो वो भी नहीं सो पाते हैं। तो परिवार पूरा का पूरा इन्वॉल्व होता है और केयर गिवर तो 24 घंटे देखभाल करते हैं, तो बहुत ही जरूरी है कि जो भी साइड इफेक्ट, जो भी लक्षण हो रहा है उसका मैनेजमेंट, एक तो टाइम से पहचाने नर्स और उसका मैनेजमेंट करे। अब क्या क्या नर्सिंग इश्यूज हैं, ये सब के सब
पैलेटिव कोर्स में मैंने देखा है कैरिकुलम में से सब के सब हैं, इनका अलग से लेक्चर दिया जाएगा। मैं सिर्फ आपको छोटा छोटा बताती हूँ कि नर्सिंग इश्यूज जो है वो क्या क्या आ जाते हैं पैलेटिव केयर में, कि एक तो बड़े बड़े वुंड होते हैं, फंगेटिंग वुंड, जो कि ऐसे लगते हैं कॉलीफ्लावर की तरह, गोभी जैसे हो जाते हैं, फूल गोभी के जैसा, राइट। और क्योंकि बहुत सारे नोड्स आपस में जहां पर भी कैंसर है वो बस्ट होते होते तो एक बड़ा सा क्वालिफायर के जैसा शेप ले लेते हैं। अब इसको हम ठीक तो कर नहीं सकते हैं फंगेटिंग वुंड को, ठीक है, क्योंकि ये तो मैलिग्नेंट मतलब ट्यूमर की वजह से, कैंसर की वजह से जो मैलिग्नेंसी हो गई है जिस भी जगह में है, मानो ब्रेस्ट में है, मानो सर्विक्स में है, मानो रेक्टम में है, मानो हेड एंड नेक के हैं, ओरल कैंसर है, कहीं पर भी हो सकता है ये वुंड। तो अगर वहां पर हो भी गया है तो हम इसको ठीक नहीं कर सकते हैं, ओके, फंगेटिंग वुंड को। हम बेड सोर ठीक कर सकते हैं पैलेटिव केयर में कैंसर पेशेंट्स में, बट हम फंगेटिंग वुंड को ठीक नहीं कर सकते। लेकिन फंगेटिंग वुंड की वजह से जो सिम्टम पेशेंट को हो रहे हैं, जैसे ब्लीडिंग होना, जैसे मैगट्स पड़ना मतलब कीड़े पड़ जाना, बदबू आना और डिस्चार्ज होना वुंड से, ये सब हम जरूर मैनेज कर सकते हैं। तो अगर ये सारे जो सिम्टम हो रहे हैं वुंड की वजह से, जो कॉम्प्लिकेशन हो रहे हैं, अगर उसको हम मैनेज करेंगे तो पेशेंट ठीक रहता है। अगर बदबू नहीं आएगी तो वो बाहर भी जा सकता है घर के, अपने छोटे काम, अपनी सोशल लाइफ कंटिन्यू कर सकता है, घर में भी लोग उससे मिलने के लिए आ सकते हैं अगर आप स्मेल को कंट्रोल रखेंगे, मैगट्स को आप क्लीन कर देंगे, ड्रेसिंग अच्छे से कर देंगे, तो जो उसकी सोशल लाइफ है, फैमिली लाइफ है, वो कंटिन्यू रह सकती है। केयर गिवर्स को ट्रेन करना, बिकॉज आप हर दिन नहीं जा सकते, अगर आपके पास 1000 मरीज हैं आप उसको हर दिन नहीं देख सकते, ठीक है। तो केयर गिवर को ट्रेन करना, उनको सिखाना ड्रेसिंग कैसे करना है, कैसे साफ करना है उनको, सबसे पहले कैसे क्लीन करना, ये सारा कुछ आपको नर्सिस को सिखाना होता है। और केयर गिवर को सिखाना है, उनको भी मोटिवेट करना है, उनको डांटना नहीं है कि मैंने आपको ऐसे बताया था करने के लिए आप गलत कर रहे हो, आपको उनको मोटिवेट करना है, उनको अप्रिशिएट करना है कि देखो आप जो कर रहे थे आप बहुत अच्छा कर रहे हो, लेकिन अगर आप ड्रेसिंग को इस तरह से करेंगे तो आपके मरीज की जो हालत है वो और अच्छी हो जाएगी, जो वुंड की जो कंडीशन है वो और बेहतर हो जाएगी। तो लोग जो क्या होते हैं वो उनको एक मोटिवेशन जब मिलता है तो फिर वो और अच्छे से केयर करते हैं। आसान नहीं है एक बीमार की लंबे समय तक 24 घंटे देखभाल करना, अगर किसी किसी परिवार में एक ही केयर गिवर है सो डिफिकल्ट होता है, राइट। सो बहुत जरूरी है कि अप्रिशिएट करें केयर गिवर को, मोटिवेट करें, उनके काम की तारीफ करें वो जो कर रहे हैं, और उनको कहें कि अपनी भी देखभाल करना है, तो ये बड़ी जरूरी है। उनकी ट्रेनिंग, मोटिवेशन और एजुकेशन, दिस इज ऑल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और ये सब का सब काम जो है वो नर्स का होता है। और डाइटरी एडवाइस देना, क्या खाना, लोग पूछते हैं किस तरह का खाना दें, कितना दें, क्या दें, राइट। तो ये सारा काम नर्स का होता है, बताना किस तरह का खाना दे सकते हैं, क्या पेशेंट खा सकता है, अगर बेड रिडन है, एनजी ट्यूब गली हुई है, हेड एंड कैंसर है, किस तरह का पेशेंट खाना खा सकता है, बेड रिडन है, और अगर बेड सोर हो गए हैं उसका मैनेजमेंट करना। जैसे मैंने कहा कि अगर ग्रेड 1-2 है तो जल्दी ठीक हो जाते हैं, अफकोर्स 3-4 में टाइम लगता है, और कभी कभी जब ज्यादा जो डिजीज है वो प्रोग्रेस हो जाती है, बढ़ जाती है बीमारी, तो कभी कभी बेड सोर भी जब ग्रेड फोर में पहुंच जाते हैं जल्दी ठीक नहीं होते, कभी कभी ठीक भी नहीं होते, तो ये भी एक्सेप्ट कराना परिवार को जरूरी है। बट बेड सोर को प्रिवेंट किया जा सकता है, फंगेटिव वुंड को आप प्रिवेंट नहीं कर सकते, ठीक है। बेड सोर तो होने से आप बचा सकते हैं, ये आपके हाथ में है, अगर आप एजुकेट कर रहे हैं परिवार को अच्छी स्किन केयर के बारे में और पेशेंट की केयर के बारे में, तो बेड सोर से प्रिवेंट जरूर किया जा सकता है। और अगर कोई ट्यूब लगी है तो उसको, उसकी मेंटेनेंस, उसको साफ कैसे करना है, खाने से पहले, खाने के बाद, एवरी फीड के बाद कैसे क्लीन करना है, अगर ब्लॉक हो जाए तो क्या करना है, चेंज कितने दिन बाद करना है, ये सब का सब आपको केयर गिवर को सिखाना होता है, जो कि हम अपनी होम केयर में हमारी नर्सेज जो है वो सब ये सब कुछ सिखाती हैं केयर गिवर को। तो आप अगर इतनी सारी चीजें सिखा रहे हैं लोगों को तो इतनी सारी समस्या दूर हो जाएगी ना, आसान हो जाएगा ना केयर गिवर को पेशेंट को देखने के लिए। तो इसीलिए जो पैलेटिव केयर की अप्रोच है बड़ी यूनिक है, बड़ी डिफरेंट होती है, क्योंकि हम उसकी लाइफ को आसान कर रहे हैं, पेशेंट की लाइफ को, हम ड्रेसिंग घर पे ही करना बता रहे हैं, हम खाना घर पे ही बता रहे हैं, हम राइस ट्यूब घर पे ही डाल सकते हैं, हम कैथेटर घर पे ही डाल सकते हैं, हम टैपिंग घर पे ही कर सकते हैं, है ना, हम जो भी ओरल केयर है वो भी घर पे कर सकते हैं, फिस्टुला हो गया उसका भी मैनेजमेंट घर पे कर सकते हैं, तो कितना चीजें आसान हो गई, राइट। तो इसीलिए जो नर्स का जो रोल है वो पैलेटिव केयर में बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि वो ये सारी चीजें करती है और केयर गिवर को सिखाती है, और बहुत बार पेशेंट खुद अपनी केयर में
पार्टिसिपेट करता है. जैसे बहुत बार पेशेंट्स अपनी ड्रेसिंग भी खुद कर लेते हैं, ट्रिकियोस्टमी भी चेंज कर लेते हैं, अपना अगर ऑस्टमी लगी हुई है वो भी खुद चेंज कर लेते हैं, अपना इससे राइस ट्यूब से खाना भी खा लेते हैं. तो पेशेंट को भी इक्वली पार्टिसिपेट कराना है. ये नहीं है कि वो बीमार हो गया तो बस अब उसको और कुछ नहीं करना है. जो काम छोटे छोटे काम पेशेंट कर सकता है, क्योंकि अदरवाइज उसका टाइम कैसे पास होगा. अगर रात में सोएगा तो दिन में नहीं सोएगा, दिन में सोएगा तो फिर रात में नहीं सोएगा, केयर गिवर परेशान होंगे. तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि दिन में पेशेंट को एंगेज किया जाए छोटी छोटी एक्टिविटीज में, ताकि वो भी मेंटली और थोड़ा बहुत फिजिकली टायर्ड हो, ताकि वो रात में सो पाए आराम से. और अगर उसके सिम्टम आप मैनेज अच्छे से कर रहे हैं, पेन मैनेजमेंट है, तो जरूर से वो आराम से सो पाएगा. तो इंसर्शन ऑफ राइस ट्यूब जो मैंने अभी बताया, ये सब का सब कैथराइजेशन, ये सब हम घर पे ब्लैडर वॉश और डूश, ये सब कुछ हम घर पे ही पेशेंट के दे सकते हैं. तो फिर उसको हॉस्पिटल जाने की जरूरत नहीं है, उसको दौड़ना नहीं पड़ेगा अस्पताल में. स्टोमा का केयर, अगर लिम्फेडिमा हो गया है उसकी केयर, उसका मैनेजमेंट है ना, ये सब का सब नर्सिंग केयर में आता है, नर्सिंग इश्यूज में. अब हम चलते हैं साइको सोशल और स्पिरिचुअल इश्यूज की तरफ. ये भी बड़े इंपॉर्टेंट है. आप याद रखें कि अगर आप फिजिकल पेन अगर मैनेज, अगर पेशेंट को आपने आपके हिसाब से आपको लगता है कि मैंने अच्छे से पेन स्केल के अकॉर्डिंग पेशेंट को दवाई शुरू करी है, और उसके बाद भी लेकिन कंप्लेन कर रहा है कोई, पेशेंट का केयर गिवर बोल रहा है नहीं जी इनको तो दर्द बड़ा है, बड़ा दर्द है, तो हम कभी भी जजमेंटल ना हो जाएं. ये ना हम सोचे कि अरे मैंने तो सही दवाई शुरू करी थी, इतना पेन था, मैंने ये दवाई शुरू करी इससे तो आराम हो जाना चाहिए, फिर क्यों कंप्लेन कर रहा है पेशेंट पेन की. तो पेशेंट कंप्लेन इसलिए कर सकता है फिजिकल पेन के साथ साथ शारीरिक दुख के साथ साथ, मन का जो दुख होता है वो शारीरिक दुख से भी बड़ा हो जाता है. अगर कोई यंग पेशेंट है जिसको कैंसर हो गया, उसके बच्चे हैं, और खासकर से अगर फीमेल है तो उसको ये चिंता रहती है मेरे बच्चों को कौन देखेगा मेरे मरने के बाद. मुझे याद है एक पेशेंट थी हमारी 30 इयर्स की, और उसके दो बच्चे थे, और सीए सर्विक्स का लास्ट स्टेज में तो वो डायग्नोस हुई थी और हमें मिली थी उसके बाद में. उसका बस एक ही सवाल होता था हमेशा जब हम जाते थे कि मैम बस 5 साल दे दो. पहले कहती थी 6 महीने, 6 साल से 2 साल, 6 महीने से 2 साल पे आई, और 2 साल से 5 साल पे कहती थी मैम बस 5 साल दे दो, इतने कि मेरे बच्चे कम से कम 10-12 साल के हो जाएं, इतने समझदार हो जाएं कि वो अपने घर के काम भी कर ले और अपनी पढ़ाई भी कर पाए. तो ये जो यंग पेशेंट्स होते हैं उनके लिए और भी ज्यादा पेनफुल हो जाता है अगर कैंसर हो जाए. तो इसलिए मानसिक तनाव, मानसिक दुख उनके शारीरिक दुख से ज्यादा होता है. तो बड़ा जरूरी है इसको आइडेंटिफाई करना कि अगर उनके मन में दुख है, अगर पेशेंट परेशान है कि उसको कैंसर हुआ, उसके इलाज की वजह से बच्चे की पढ़ाई छूट गई, उसको जॉब करनी पड़ रही है उसकी पढ़ाई की उम्र में, तो उसके लिए ये बहुत बड़ा दुख है, ये साइकोसोशल पेन है उसके लिए. अगर उसका समाधान नहीं करेंगे, मॉर्फिन का डोज बढ़ाते जाएंगे या ट्रामाडोल का बढ़ाते जाएंगे, पेन मैनेज नहीं होगा, पेशेंट कंप्लेन करता रहेगा. तो बड़ा जरूरी है एक्सप्लोर करना कि क्या कोई साइकोसोशल इश्यूज तो नहीं है, कोई स्पिरिचुअल इश्यूज तो नहीं है. जब लोग कहते हैं कि मैंने क्या किया है, भगवान ने मुझे ये बीमारी क्यों दी, मैं तो लगातार मंदिर भी जाता था, गुरुद्वारे भी जाता था, चर्च भी जाता था, सब कुछ चढ़ाता भी था, फिर मुझे क्यों ये बीमारी हुई, मैंने तो किसी के साथ बुरा भी नहीं किया. तो बीमारी का आपके कामों से कोई लेना देना नहीं है, ये शरीर है, इंसानी शरीर है, बीमारी किसी को भी आ सकती है. सो लोग इस चीज को एक पेन बना लेते हैं, उनके मन में ही बैठ जाती है कि भगवान ने मुझे ये पनिशमेंट दिया है, मुझे ये पनिशमेंट दिया है ये बीमारी देकर, जबकि मैंने ऐसे कुछ नहीं किया. तो उनके मन से इस गिल्ट को बाहर निकालना कि ये हम सब ह्यूमन बीइंग हैं, हमारे जो शरीर है वो ऐसा है, मिट्टी से बना है, लास्ट मिट्टी में ही मिलना है, किसी को कुछ भी हो सकता है, और कैंसर का कोई डेफिनेट कॉज नहीं है. सो ये जो पेन है, साइकोसोशल पेन एंड स्पिरिचुअल पेन, एक्सप्लोर करना, उसको मैनेज करना. मैनेज कैसे करोगे, आप काउंसलिंग करोगे. अगर कोई डिप्रेशन में जा रहा है, ऑफकोर्स आप स्क्रीनिंग करोगे, काउंसलिंग करोगे और उसकी मेडिसिन स्टार्ट करोगे. सो काउंसलिंग इश्यूज में ब्रेकिंग बैड न्यूज के बारे में बताना परिवार को, पेशेंट को, और एक प्रॉपर वे में. ये नहीं कि वो सुनकर उनको धक्का लग जाए, शॉक हो जाए. और बहुत बार लोग मना करते हैं, कहते हैं कि आप हमारे परिवार, हमारे पेशेंट को मत बताइएगा, क्योंकि वो तो जी दिल का बड़ा कमजोर है, उसको हो सकता है अटैक हो जाए, हो सकता है जी वो शॉक में चला जाए. लेकिन पेशेंट को तो जानना जरूरी है, हम तो पैलिएटिव केयर में ये सीखते हैं कि पेशेंट को बताना जरूरी है, ताकि वो अपनी आगे की जो जिंदगी जितनी भी उसकी बची हुई है उसको प्लान कर सके.
राइट, तो जरूरी है बताना। तो परिवार को आपको समझाना है कि ब्रेकिंग बैड न्यूज क्यों जरूरी है और किस तरह से उसको बताना, ये हम पैलिएटिव केयर में सीखते हैं। क्योंकि कम्युनिकेट, एक खराब खबर आप दे रहे हैं लेकिन एक न्यूज तो आप दे रहे हैं, पर साथ साथ आप ये कहते हैं कि हम आपके साथ हैं, हम पैलिएटिव केयर जो टीम है आपके साथ हैं, अगर कोई परेशानी होती है आप तुरंत कॉल कर, हम फोन पे आपके साथ हमेशा अवेलेबल। और जो फैमिली, मतलब इसकी वजह से जो फैमिली का डायनेमिक जो होता है खराब हो जाता है ना, सब लोग परेशान हो जाते हैं कि अरे कैंसर हो गया और अब तो इलाज भी नहीं हो सकता, बीमारी ज्यादा बढ़ गई है, तो सब लोग बहुत परेशान हो जाते हैं। तो उन सबको, पेशेंट को, फैमिली को काउंसलिंग करना टाइमली ग्रुप में इंडिविजुअल, और उनके जो भी इश्यूज है उनको जानना कि क्या समस्या हो रही है, क्यों वो ऐसा रिएक्ट कर रहे हैं। और वो बड़ा नॉर्मल है, अगर कोई गुस्सा करता है या कोई इस तरह से रिएक्ट करता है ये बहुत नॉर्मल है, तो हमें उसमें ऑफेंसिव होने का, मतलब हमको गुस्सा दिखाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमको समझना चाहिए कि इस व्यक्ति को, इनके परिवार में कोई कैंसर पेशेंट है। और कभी कभी क्या होता है, एक ही फैमिली में दो लोग भी हो जाते हैं, ऐसे भी मैंने पेशेंट देखे कि एक ही परिवार में दो लोगों को कैंसर है, जैसे हस्बैंड वाइफ दोनों को हो गया, या कोई ओल्डर कपल है दोनों को हो गया, तो वो और भी ज्यादा पेनफुल हो जाता है, लाइक कॉम्प्लिकेटेड ग्रीफ के जैसा हो जाता है। सो बहुत ही जरूरी है ये सारे इश्यूज को, सारी इंफॉर्मेशन को एक्सप्लोर करना और उनके ऊपर काम करना, उसकी जो आपकी प्लानिंग है, जो एडवांस केयर जो प्लानिंग आपकी बनती है उसका बेसिस पे होना चाहिए कि क्या सिम्टम है, विच इज मोर डिस्ट्रेसिंग सिम्टम, सबसे ज्यादा क्या तकलीफ दे रहा है, क्या बड़ी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से पेशेंट और परिवार परेशान है। Helping patients and their families to handle emotions, ये जो मैंने बताया कि कभी patient गुस्सा करता है, कभी वो चिंतित है, कभी वो रो रहा है, तो ये सारी, ये सब कुछ normal है। इतनी बड़ी बीमारी के बारे में जब कोई सुनता है तो जिंदगी जो जीने का जो उसकी सोच होती है वो बदल जाती है, वो एकदम से बदल जाती है, वो और कुछ negative mode में व्यक्ति जाने लगता है, तो उसको वापस हमें positive रास्ते पे लाना, ये पैलिएटिव केयर टीम का काम होता है कि उनको काउंसलिंग करना, उनके हर एक छोटी बड़ी बात को सुनना, उनको समझाना, और जो मैनेजमेंट आप कर सकते हैं फिजिकल प्रॉब्लम के लिए ऑफ कोर्स आप मैनेजमेंट करेंगे, नर्सिंग के लिए आप प्रोसीजर करेंगे, जो केयर है ड्रेसिंग है राइट, एंड जो भी मानसिक, जो भी साइकोलॉजिकल इश्यूज हैं, जो मन के मन में दुख दर्द है उसके लिए आप ऑफ कोर्स काउंसलिंग उनके लिए करेंगे। और जैसे ये मैं पहले ही बता चुकी हूँ, ठीक है। और कभी कभी क्या होता है कि मानिए कि आपको कोई पेशेंट ऐसा मिला है जो कि आपको लगता है कि शायद कुछ घंटे का मेहमान है, तभी भी परिवार को उसका प्रोग्नोसिस बताना जरूरी है कि इनकी करंट कंडीशन क्या है, ताकि उनको ये पता हो और वो मेंटली प्रिपेयर रहे कि ये ऑल ऑफ सडन नहीं हो रहा है, ये हमें बताया गया है कि ऐसी कंडीशन है, तो वो मेंटली प्रिपेयर रहते हैं। अगर आप बताते नहीं है तो फिर वो प्रिपेयर नहीं होते और बाद में वो आपको ब्लेम करते हैं कि आपने नहीं बताया कि इतनी खराब हालत थी, इतनी जल्दी डेथ हो जाएगी। तो जो उनको भी प्लान करना है पेशेंट को या परिवार को अपने पेशेंट के लिए, वो टाइमली प्लान कर सकते हैं। सो पैलिएटिव केयर टीम जो है वो सब कुछ पहले से बताती है, ताकि जो भी विशेष हैं पेशेंट के जिंदा रहते रहते वो पूरी हो जाए, जो भी उसके फॉरगिवनेस इश्यूज हैं वो टाइमली हो जाए, और जिससे भी वो मिलना चाहता है, जो भी करना चाहता है, जो भी खाना चाहता है उसको हम मना नहीं करते, क्योंकि वो सारे जब अंत के समय पे हमको पता है कि मरीज जाने वाला है, तो हमें उसकी ये सारी विशेष का ध्यान रख के परिवार को काउंसलिंग करना है कि वो पेशेंट की ये सब नीड का ध्यान रखें और वो पूरा करें। और फैमिली को भी प्रिपेयर करना है कि जो उनका लव्ड वन है जब वो चला जाएगा तो उसके बाद उनका लाइफ कैसी होगी, उनको उसके रहते रहते ही आपको परिवार को भी प्रिपेयर करना होता है, उनको भी काउंसलिंग की बहुत जरूरत होती है। और एक अच्छी गुड लाइफ, क्वालिटी ऑफ लाइफ जीने के लिए उसको आपको पेशेंट एंड परिवार को समझाना है। और जो भी, मतलब बहुत बार लोग गुस्सा हो जाते हैं और भगवान से जो भी प्रार्थना दुआ बंदगी ये सब बंद कर लेते हैं कि ये बीमारी कर दिया मुझे और मैंने तो कुछ किया भी नहीं, मैं तो बड़ा दुआ प्रार्थना करता था, तो भगवान का फिर गुस्सा निकालते हैं, लेकिन वो कुछ टाइम, कुछ समय के लिए होता है, और उसके बाद जब आप वो गुस्सा अपना निकाल देते हैं, आपको सुना देते हैं या किसी और को सुना देते हैं, फिर धीरे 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 एक्सेप्टेंस लेवल में लाना उनको जरूरी है कि हाँ आपको ये तकलीफ है, लेकिन इसकी वजह से जो भी समस्या आएगी हम उसका मैनेजमेंट आपके साथ से जरूर करेंगे। अगर कोई स्पिरिचुअल पेन है उसके बारे में भी हम बात करेंगे, उसके लिए भी हमें काउंसलिंग, जो काउंसलर है वो काउंसलिंग करते हैं। और उसके बाद जब पेशेंट की डेथ हो जाए तो ब्रीवमेंट करना, परिवार के मन में जो दुख रह गया, या हम ये कर लेते, हम इस अस्पताल में ले जाते, हम ये भी कर लेते, हमारे पास पैसे नहीं थे इसलिए हम प्राइवेट अस्पताल में नहीं ले जा पाए, इस कारण डेथ हो गई, तो वो सारे जो गिल्ट के इश्यूज हैं उनको निकालना जरूरी है। और उनको ये कहना कि आप जो भी कर सकते थे आपने बहुत अच्छा किया,
बहुत अच्छी आपने देखभाल अपने मरीज की, लेकिन ऐसा क्योंकि उनको ये बीमारी थी, उनको जाना ही था, तो वो कितने तकलीफ में थे, सफरिंग में थे, लेकिन अभी वो सारे सफरिंग से उनको मुक्ति मिल गई है। तो आपको जो पेशेंट का फैमिली जो पीछे रह गया, उनको गिल्ट में नहीं रहने देना है कि आप ये भी कर लेते हैं, हाँ आप वो वाले अस्पताल ले जाते, आप वहां पे ले जाते, या रिलेटिव्स करते हैं, और खासकर से वो लोग जो क्वालिफाइड हैं, डॉक्टर्स वगैरह हैं घर में, वो ज्यादा करते हैं ऐसी वाली चीजें कि आप वहां नहीं ले गए, आप ये आपने ये नहीं करा, तो गिल्ट महसूस करवाते हैं परिवार को, जिसको कि पैलिएटिव केयर टीम का काम है उसको निकाल। और जो भी विशेज हैं, जो भी पेशेंट की इच्छाएं हैं, जो भी परेशानी है, उसको जिंदा रहते रहते ही परिवार को आपको बताना है कि उसकी विशेष को पूरा किया जाए, चाहे वो कहीं जाना चाहता है, किसी के साथ झगड़ा है, उससे बात करना चाहता है। ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, आपने भी सुनोगे, मेरे पास भी बहुत हैं, बट टाइम कम है, सो आई कांट गो इनटू ऑल दैट स्टोरीज। और पेशेंट एंड परिवार को हेल्प करना है कि जो भी पेंडिंग इश्यूज रह गए हैं, वो पेशेंट के रहते रहते ही वो रिजोल्व करे जाए। जैसे मैंने कहा कि अगर किसी से लड़ाई है, एक पेशेंट थी हमारी जिसको जो अपने बेटे से 25 साल से नहीं मिली थी, क्योंकि उसने अपनी मर्जी से शादी करी थी, और वो लास्ट में बिल्कुल डेथ बेड पर थी, लेकिन उसका हस्बैंड बिल्कुल विलिंग नहीं था कि वो आए, उसका बेटा। अंदर से तो वो चाहता था, पर ऊपर से गुस्सा था। फिर उनको हमने समझाया, और लास्ट में जो वो बेटा था वो आ पाया, बेटा बहू और उनके नाती पोते, किसी से भी वो मिल नहीं पाई थी, और जब वो मिली और बहुत आराम, बहुत खुश हुई, बेटे की गोद में लेट कर ही उनकी डेथ, मतलब उसी के हाथ से खाना खाया और अगले दिन उनकी डेथ हो गई। सो बेसिकली वो वेट कर रही थी अपने उस बेटे से मिलने के लिए, इसलिए उनकी जो लास्ट ब्रेथ है वो निकल नहीं पा रही थी। तो ये बड़ी जरूरी होती है, ये सारे एक्सपीरियंस आप पैलिएटिव केयर में सीखते हैं। सो हम पैलिएटिव केयर में क्या सीखते हैं कि ये सारी कोशिश, ये जो सारे प्रयास हम करते हैं, नर्सिंग केयर, काउंसलिंग, मेडिकल सपोर्ट, ये सब सोशल सपोर्ट जो हम देते हैं, उससे हमारा ओवरऑल एम क्या होता है, हमारा मकसद कि पेशेंट और जो परिवार है वो उनकी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो अच्छी बेहतर हो जाए, और एक वो डिग्निफाई डेथ पेशेंट को मिले, और पीसफुल डेथ हो और परिवार भी पीसफुल रहे। सो टेक होम मैसेजेस हैं कि डे वन से जब पेशेंट को कैंसर डायग्नोसिस हुआ है, चाहे उसका इलाज हो सकता है, चाहे वो क्यूरेटिव फेस में है या नॉन क्यूरेटिव फेस में है, उसका जो पैलिएटिव केयर है वो डे वन से स्टार्ट होनी चाहिए। और पैलिएटिव केयर का एम यही होता है कि वो पेशेंट एंड फैमिली की क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करे। और अगर इमिनेंट डेथ है, सो हेल्पिंग पेशेंट्स टू हैव गुड डेथ, मतलब बहुत सारी परेशानी है पेशेंट को, बहुत तकलीफें हैं, तो उसमें भी पैलिएटिव केयर उसका भी समाधान करती है कि अगर आप सिम्टम मैनेजमेंट अच्छा कर रहे हैं तो पेशेंट की डेथ पीसफुल हो सकती है घर में। सो पैलिएशन का जो नीड है वो क्यों शुरू हुई, कि पहले जमाने में क्या होता था, अगर नाइटिंगेल का स्टोरी आप ध्यान रखें, तो जिस समय वर्ल्ड वॉर हुआ था, और उस समय क्या था, बहुत सारे लोग इंजर्ड हुए, सड़क पे इधर उधर पड़े थे, तब फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने ये शुरू किया था, कुछ जो घर में जो औरतें थी उन सबको लेके, जो लोग थे वॉर में इन्वॉल्व उनकी वाइफ को लेके, ये केयर करनी स्टार्ट की, जो लोग इंजर्ड थे किसी भी तरीके से, और सड़क में टेंट में रखे उन सबका करना शुरू किया। वहां से फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने शुरुआत की नर्सिंग केयर की, राइट। तो पहले बिल्कुल भी जो भी टर्मिनली इल पेशेंट्स होते थे उनको छोड़ दिया जाता था मरने के लिए, आगे कोई केयर नहीं होती थी, राइट। तो उसके बाद जब कीमोथेरेपी आई कुछ सालों के बाद में, कि भाई कैंसर, कुछ कैंसर ठीक हो सकते हैं ये इलाज के द्वारा, और 1950 और 60 में इसकी जागरूकता बढ़ी कि टर्मिनली इल पेशेंट्स को हम ऐसे नहीं छोड़ सकते, उनके लिए भी हम कुछ ना कुछ कर सकते हैं। तो ये थी डेम्सली सॉन्डर, और इन्होंने जो है शुरू किया पैलिएटिव केयर को, जो कि बेसिकली एक नर्स थी, और बाद में शी क्वालिफाइड एज अ डॉक्टर, एंड शी हरसेल्फ इज डाइड ऑफ कैंसर, ये भी कैंसर के साथ इनका डेथ हुई। सो इंडिया में सविता, बस 2-3, आई नो माय टाइम इज 4:30, आई विल फिनिश बिफोर दैट। नो, नॉट 4:30, द प्रेजेंटेशन हैज टू स्टार्ट आल्सो, वी हैव टू कंक्लूड बाय 4:30. उसको आप घर पे भी दे सकते हैं, ओपीडी में भी दे सकते हैं, हॉस्पिस में भी दे सकते हैं, और कम्युनिटी में दे सकते हैं। एंड पैलिएटिव केयर वर्सेस हॉस्पिस केयर, मतलब हॉस्पिस में हम तभी पेशेंट को भेजते हैं अगर कोई केयर करने वाला नहीं होता, या पेशेंट जब एंड ऑफ लाइफ में और कोई केयर नहीं कर रहा। लेकिन जो होम केयर है
वो कहीं होम केयर में मतलब पेशेंट कंफर्टेबल होता है और पैलिएटिव केयर कहीं पे भी जैसे मैंने कहा वो दी जा सकते हैं। और ये जो वर्ड जो आया था डिविजन मेड बिटवीन दिस टू टर्म्स इन यूनाइटेड स्टेट्स लाइक जो हॉस्पिस एंड पैलिएटिव केयर के बीच में, सो हॉस्पिस इज अ टाइप ऑफ पैलिएटिव केयर फॉर दोस हु आर एट द एंड ऑफ लाइफ, जो मैंने बताया कि लोग ये सोचते हैं कि बहुत सारे लोगों के मन में ये कॉन्सेप्ट है कि पैलिएटिव केयर जब दी जाती है जब पेशेंट का बस मतलब वो डेथ बेड पर है, अब कुछ नहीं हो सकता, लेकिन ये कॉन्सेप्ट रॉन्ग है। पैलिएटिव केयर डे वन से जिस पेशेंट का इलाज हो सकता है उसको भी दी जा सकती है और जिनका इलाज नहीं हो सकता उनको भी दी जा सकती है। सो दिस स्लाइड इज इम्पॉर्टेंट। जो प्रिंसिपल अगर हम पैलिएटिव केयर का देखें कि पैलिएटिव केयर क्या करती है, पेन रिलीफ करती है और जो भी सिम्टम्स हैं उनका भी मैनेजमेंट करती है और एक पेशेंट को और पेशेंट के परिवार को क्वालिटी ऑफ लाइफ उनका इम्प्रूव करती है और ये सिखाती है कि जो सफरिंग है उनको कैसे ईज किया जा सकता है, उनको कैसे आसान किया जा सकता है और ना जिंदगी को बढ़ाती है और ना मौत को डिले करती है और पूरा टोटल होलिस्टिक अप्रोच प्रोवाइड करती है जो कि जिसमें हम मन का दुख भी देखते हैं, फिजिकल सफरिंग भी देखते हैं, स्पिरिचुअल प्रॉब्लम, कभी कभी लोग पैसे के बारे में भी बताते हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स, उन सबको हम ध्यान में रखते हैं। सो टोटल एक जो अप्रोच है वो हम होलिस्टिक अप्रोच टोटल केयर हम पेशेंट को देखते हैं देते हैं, नॉट जस्ट फिजिकल सफरिंग पे हम ध्यान देते हैं बल्कि हम सारी सफरिंग पर ध्यान देते हैं। सो ये कैंसर की जर्नी होती है स्टेज 1, 2, 3, 4 एंड देन 5 में डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट, 6 में डिजीज बिकम इनक्योरेबल, 7 में अप्रोचिंग डेथ और स्टेज 8 में आफ्टर डेथ के बाद भी ब्रीवमेंट फेज जो है वो कंटिन्यू रहता है परिवार के साथ। सो दिस स्लाइड इज इम्पॉर्टेंट दैट टोटल पेन में हमें ध्यान रखना है कि साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम, सोशल, स्पिरिचुअल एंड फिजिकल। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्लाइड में पिक्चर में कि एक दिखा रहा है क्यूरेटिव और पैलिएटिव केयर जो कि एक दरवाजा खुला है और एक बंद है, लेकिन अगर इस वाली पिक्चर में आप यहाँ पे देखें तो दोनों दरवाजे खुले हैं, मतलब पैलिएटिव केयर का डॉक्टर भी और जो ऑनकोलॉजिस्ट है दोनों के दरवाजे। तो मतलब पेशेंट को डे वन से ये पता होना चाहिए कि मेरा पैलिएटिव केयर का डॉक्टर कौन है और मेरा जो ट्रीटमेंट जो ऑनकोलॉजिस्ट है वो कौन है। सो मल्टी डिसिप्लिनरी टीम अप्रोच की बहुत जरूरत होती है क्योंकि मल्टीपल प्रॉब्लम्स पेशेंट को होती हैं और जैसे मैंने बताया था कि कैंसर ही नहीं, कैंसर के साथ और बीमारी भी पेशेंट्स को होती हैं जिसकी वजह से पेशेंट केयर, पेशेंट की जो कंडीशन है वो अप डाउन होती रहती है, ठीक है। सो डिमेंशिया हो सकता है, सीओपीडी हो सकता है और जो रिवर्सिबल है वो उसको हम ऑफकोर्स जिसको हम बदल सकते हैं, जिन चीजों को ठीक किया जा सकता है उसको हम जरूर ठीक करें पेशेंट को। और डाइंग, इफ डायग्नोसिस ऑफ डाइंग इज नॉट मेड, जो मैंने आपको पहले भी बताया, अगर आप प्रोग्नोसिस के बात में नहीं करेंगे, बात उसके बारे में बात नहीं करते हैं और डायग्नोसिस के बारे में टाइमली बात नहीं करते हैं तो परिवार बाद में बहुत दुख होता है, उनको दुख होता है कि हमें नहीं बताया कि हमारा लव्ड वन इतनी जल्दी जाने वाला था। सो दिस इज माय लास्ट स्लाइड कि जो एक होम केयर का सेटिंग है वो एक कंफर्टेबल एनवायरनमेंट, एक एटमोसफेयर पेशेंट को देती है कि परिवार में ही रहकर पेशेंट सबसे ज्यादा सेफ महसूस करता है और एक कॉस्ट इफेक्टिव केयर। सो कोई भी कैंसर पेशेंट जो दिल्ली में हो तो आप हमको रेफर कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। इफ एनी क्वेश्चंस प्लीज आस्क मी, देयर वाज सम क्वेश्चंस, राइट? ओके, थैंक यू सविता। नाउ फर्स्ट वी विल गो फॉर द प्रेजेंटेशन सविता बिकॉज़ ऑलरेडी द टाइम इज अप, देन वी विल हैव द क्वेश्चंस एट द लास्ट। ओके ओके ओके, हु इज द प्रेजेंटर? जया शर्मा, आर यू रेडी? जया शर्मा, आर यू देयर? जया, Jaya, you are muted. Please unmute from your end. Yes. Okay. I'll be sharing the screen for you, Jaya. Thank you for being with us today. Thank you. Good afternoon to all. आज मैं आपके सामने एक केस प्रेजेंट करने जा रही हूँ जिसमें एक मेटास्टैटिक सीए ब्रेस्ट की पेशेंट है जिसकी एज 35 इयर्स है और उसका जो अभी जो हॉस्पिटल में एडमिट हुई थी उसका डेट था 23 फरवरी 2022, आई मीन दिस फरवरी ओनली।
इसी फरवरी में, और उसको कंप्लेंट्स जो थी वो ये थी कि इसके पेट में बार बार पानी भर जाता था, जिसे हम लोग एसाइटिस बोलते हैं, और पेट में दर्द होना, उसके साथ नोजिया, वॉमिटिंग, उसको बार बार हमेशा वॉमिटिंग जैसा लगता था क्योंकि वो काफी सारी दवाइयों पे थी, और जनरल और उसको जनरलाइज वीकनेस मीन्स उसको हमेशा वीकनेस रहती थी पूरे शरीर में, मतलब अपना काम वो कर सकती थी लेकिन थोड़ी सपोर्ट के साथ, और बाकी हड्डियों में दर्द। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो अभी हम हिस्ट्री पे चलते हैं तो देखेंगे कि एक 35 इयर्स ओल्ड लेडी जो कि एक आर्मी में रहने वाले आर्मी सोल्जर की वाइफ है, उसकी जो डिसीज है वो अप्रैल 2020 में स्टार्ट हुई थी, और स्टार्ट तब हुई थी उसको जब उसकी डिलीवरी हुई है सेकंड चाइल्ड की, और जब वो लैक्टेशन के दौरान जब वो स्तनपान करा रही थी अपने सेकंड वाले बच्चे को, तो उसने पाया कि उसके ब्रेस्ट में कहीं पे एक गांठ है। जब और हम आगे देखेंगे कि उसके पर्सनल हिस्ट्री में उसको वैसे कोई भी बीमारी नहीं थी, ना डायबिटीज, हाइपरटेंशन, ना कोई इन्फेक्शन, ना ही उसको कोई सर्जरी वाला कोई भी इश्यू था, और ना ही उसकी फैमिली में कोई भी प्रॉब्लम थी। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। जब वो हमारे अस्पताल में आई और वहां पे उसका एग्जामिनेशन किया गया, तो हाइट वेट के साथ साथ हमने ये देखा कि उसका जो है वो काफी थिन बिल्ड था, मतलब काफी पतली थी वो, और काफी अंडर नरिश लगी थी, मतलब उसका जो खान पान था वो उसके मतलब कि ठीक नहीं लग रहा था, वो ठीक से खा नहीं पा रही थी। और इसमें एक महत्वपूर्ण बात ये है कि उसका जो हार्ट रेट था वो काफी ज्यादा था, 128-132 पर मिनट, यानी कि टैकीकार्डिया था, और जो पानी भर गया था पेट में उसकी वजह से उसका रेस्पिरेशन भी 34 वगैरह आ रहा था, बीपी 130/70, और SpO2 लेकिन वो मेंटेन कर रही थी रूम एयर पे, मतलब नॉर्मली। फिर जब हमने उसका जनरल एग्जामिनेशन और भी हमने किया तो उसमें काफी सारी चीजें जो थी वो ठीक थी, लेकिन उसमें दो चीजें महत्वपूर्ण है यहाँ पर। एक तो पेट जब हमने उसका देखा तो उसमें काफी क्योंकि उसका पेट में पानी भरा हुआ था तो काफी डिस्टेंडेड था, और जो है जहाँ पर जहाँ पे उसको पिक टेल डाला गया था, पिक टेल मतलब उसको पहले डाला गया क्योंकि उसको बार बार एसाइटिस मतलब पानी भर जा रहा था पेट में, उसको निकालने के लिए उन्होंने एक पिक टेल डाला था जिसकी वजह से वो मतलब उसको हम खाली कर सकते थे और हमें बार बार उसको पोक करने की जरूरत नहीं थी। तो देन उसके बाद बाउल साउंड्स जो है हम लोग उसकी सुन नहीं पा रहे थे, मतलब उसका डाइजेशन या पेरिस्टाल्टिक जो पेट का मूवमेंट होता है वो हमें नहीं पता चल रहा था बिकॉज ऑफ डिस्टेंशन। फिर अब पेन देखेंगे तो पेन उसका 8/10, यानी कि इसको काफी ज्यादा पेन था। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। अब ये जो महत्वपूर्ण जानकारी उसके ट्रीटमेंट की है वो ये है, कुछ इस प्रकार से है। जब उसको स्तनपान करते हुए जब उसको पता लगा कि उसके जो है ब्रेस्ट में गांठ है, तो फिर उसका जब FNAC जब पहली बार हुआ तो वो नेगेटिव आया था, मतलब जो नीडल एस्पिरेशन जो उसका टेस्ट हुआ था वो नेगेटिव आया। उसके बाद में जब पॉजिटिव पता चला तो हार्मोनल जो उसकी थेरेपी एक यहाँ पे एक हम लोग मतलब कि इसका बाइलेटरल ओवरेक्टमी मतलब जो ओवरीज जो होती हैं उसकी निकाल दी गई ताकि जो है ज्यादा हॉर्मोन्स की वजह से एक तरह से हार्मोनल थेरेपी है ताकि जो है वो जो ब्रेस्ट कैंसर है वो दबा रहे। और इसके बाद उसका फिर टॉयलेट मैस्टेक्टमी यानी कि ब्रेस्ट पूरा उसका एक ब्रेस्ट निकाल दिया गया था जो कि 19 अक्टूबर 2020 में। इसके बाद उसको एडजुवेंट कीमोथेरेपी मिली, एडजुवेंट मींस बाद में सर्जरी के बाद जो भी कीमोथेरेपी दी जाती है उसमें एडजुवेंट कीमोथेरेपी मिली 15 जून से लेके जनवरी 21 तक। इसमें ये काफ़ी सारी दवाइयाँ थी और इसमें ऐसी दवाइयाँ भी थी जिससे उसका बोन पेन वगैरह भी कम हो, जोलिट्रॉनिक एसिड वगैरह दिया जाता है। फाइनली जब उसकी स्टेज क्रॉस होती गई देन फाइनली हम लोग पहुंचे पैलिएटिव कीमोथेरेपी पे। तो इसमें आप देख सकते हैं कि हमने जो है उसको डिफरेंट तरह की कीमोथेरेपी दी। उसके बाद में जब असेसमेंट किया गया तो उसमें उसका जो मेटास्टेसिस आया, मेटास्टेसिस मतलब वो जो कैंसर था वो काफी जगह फैल गया था और लिवर में लीजन था, है ना, और बोन्स में भी था, स्केलेटन में था, तो जब डिसीज प्रोग्रेशन हो गया था। यस मैम।
देन फाइनली जो है पेट सीटी जब किया, जब पेट सीटी की रिपोर्ट कुछ इस तरह से थी कि उसका प्लूरल मतलब लंग्स में चला गया, फिर एक्जिला में मतलब एक्जिला में चला गया, देन लंग्स में जो प्लूरल एफ्यूजन भी हो गया मतलब पानी लंग्स में भी भर गया, और हेपेटिक नोड्यूल्स मीन्स उसके लिवर में भी काफी सारे गांठें आने लगी, और स्केलेटन में भी काफी सारे कैंसर के टिश्यूज पाए गए। तो ये जो बाकी जो चीजें इसमें दिखा रहे हैं वो इसकी हिस्टोपैथोलॉजी की रिपोर्ट थी, जो कि जो जिसकी वजह से हमने उसका सर्जरी किया। इसमें प्रॉपरली लिखा हुआ था इनवेसिव कार्सिनोमा एंड ERPR पॉजिटिव एंड HER2 न्यू नेगेटिव। ERPR पॉजिटिव इज रिलेटेड टू हॉर्मोन्स। देन रिपीट जो बायोप्सी की गई लिवर से उसमें भी दिखाया गया कि ये कैंसर ब्रेस्ट की वजह से ही ये फैला हुआ है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। इसमें आप देख सकते हैं कि उसका हीमोग्लोबिन वगैरह कम था और लिवर एंजाइम्स थोड़े से डिरेंज्ड हैं, जिसकी वजह से हमें उसको ब्लड भी चढ़ाना पड़ा। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। अब ये सब जो हमने बात की कि इसको फर्स्ट लाइन, सेकेंड लाइन, थर्ड लाइन, फोर्थ लाइन कीमोथेरेपी उसको दे दी, और जो अभी की जो दवाइयाँ थी वो उसकी एल्ड्रॉक्सिन पे थी, उसको क्योंकि हाइपोथायरॉयडिज्म था, और डोमपेरिडॉन, ओंडासेट्रोन ये वॉमिटिंग के लिए स्टार्ट किया गया था। उसके साथ ही साथ हम उसको फेंटेनल पैच वगैरह लगा रहे थे जो कि एक ओपियोइड है, तो उसमें भी वॉमिटिंग वगैरह होती है और कॉन्स्टिपेशन वगैरह होता है, तो उसके लिए डेल्कोलेक्स, और पेन के लिए ही PCM एंड रैनिटिडिन, और ये जो टिकोप्लानिन और लिनोजोलिड है ये एंटीबायोटिक्स थे जो कि हम उसको दे रहे थे, क्योंकि उसके पिगटेल में जहाँ पे पिगटेल डाला हुआ था वहाँ पे उसको दर्द था, और बाद में हमने वो पिक्चर निकाल दिया था उससे क्योंकि उसमें इन्फेक्शन और ग्रोथ आई थी। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। अब हम अगर हम उसके साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स यानी कि अगर उस पेशेंट की मानसिकता के बारे में बात करते हैं, तो पेशेंट एक्चुअली आंध्र प्रदेश से था और वो जो है काफी दूर थी अपने लोगों से, क्योंकि उसके हस्बैंड की यहाँ पे ड्यूटीज लगी हुई थी पुणे में, और उसके दो बच्चे हैं 7 साल और 10 साल के, जो कि उसी की मम्मी पापा के साथ आंध्रा में ही रहते थे। हस्बैंड जो है सर्विंग था, मतलब वो अभी भी आर्मी में ड्यूटीज कर रहा था, जिसकी ड्यूटीज भी अफेक्ट हो रही थी, और उसी के साथ साथ उसको जो है कोई और मदद नहीं थी, क्योंकि कैंसर में क्या होता है, क्योंकि काफी लंबा ट्रीटमेंट चलता है, जैसे छोटे मोटा है ऑपरेशन हुआ है कोई 2-4 दिन घर के लिए आ सकता है, लेकिन आप जैसे देख रहे हैं कि 2020 से उसका ट्रीटमेंट चल रहा था और अब जो है 2022 हो रहा है, तो इसमें क्या हुआ कि इतने लंबे समय तक के लिए कोई नहीं आ पाता है, चाह के भी नहीं आ पाता है। फिर दूसरा, डाइट उसकी प्रॉपर नहीं थी, जैसा कि हमने देखा कि उसका हीमोग्लोबिन वगैरह सब कम हो गया था, एल्बुमिन वगैरह भी कम था उसका, और सबसे इम्पोर्टेंट बात की वो आंध्रा की थी, और मैं हिंदी और इंग्लिश के अलावा कुछ जानती नहीं थी, तो मुझे काफी प्रॉब्लम हुई थी उससे कम्युनिकेट करने में, उससे बात करने में, या उसको कोई भी बात समझाने में, हालांकि वो पढ़ी लिखी थी, टीचर थी, बट फिर भी, तो जो भी हम एजुकेशन वगैरह जो भी हमें उसको बात करनी होती थी वो हस्बैंड के जरिए करते थे, क्योंकि हस्बैंड को हिंदी और इंग्लिश दोनों आती थी, तो हमें बेसिकली उस पेशेंट को बताना था कि हेल्थ एजुकेशन देनी थी उसको पैलिएटिव केयर के बारे में, कि भाई तुमको ये बीमारी है और इस तरह से तुम्हारा इलाज हो रहा है, या उसके आगे अब क्या होगा, तो ये सब हमें उसके उसको बताना चाहिए। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो हमारा मेन कंसर्न आता है कि उसको क्या डिसीज के बारे में पता था अपनी, कि उसकी डिसीज काफी ज्यादा बढ़ रही है, और इतनी ज्यादा और कितनी बढ़ रही है, मतलब जैसे बढ़ रही है ठीक है, बट कितने एडवांस है, उसके पास कितना टाइम है, और बार बार जिसकी वजह से उसको, और रिकरेंट एसाइटिस था, रिकरेंट एसाइटिस मतलब बार बार उसके पेट में पानी भर जा रहा था, कैंसर के इश्यूज क्योंकि लेबर वगैरह में थे इसीलिए, और जब पेट में पानी भर रहा है तो ऑफकोर्स वो खाना भी नहीं खा पाएगी, सांस लेने में तकलीफ होगी, वॉमिटिंग, नोजिया सब बढ़ रहा है, क्योंकि हम दवाइयां भी दे रहे थे और पेट हमेशा भारी भारी लगता था, तो वो खाना पीना उसका ठीक से नहीं हो पा रहा था। तो पिक्टेल इन्फेक्शन जैसे हमने बात की, पिक्टेल इन्फेक्शन था, उसके लिए हमने उसकी दवाइयां चला दी। अब एंटीबायोटिक्स की वजह से भी पेशेंट को कभी खाने पीने का मन नहीं करता है। एनीमिया था उसको काफी ज्यादा, 6.5 जैसे कि आपने देखा, तो हमने उसको ब्लड दे दिया। न्यूट्रिशन में हमने उसको डाइटिशियन से कंसल्टेशन करवाई, और जो जो वो जो 2000 किलो कैलोरीज के वेट के हिसाब से हमने उसको एक न्यूट्रिशन का पूरा चार्ट दिया,
और ये देखा कि जो भाई ये समय समय पे ये सब चीजें लेती रहे, तो और उसका ऑलरेडी उसके लिवर लंग्स और स्केलेटन में हमने देख लिया कि उसको ऑलरेडी बीमारी थी, तो इसलिए उसको बोन पेन वगैरह सब हो रहा था. तो देन नेक्स्ट पॉइंट इज कि प्रोन टू अ स्पाइनल कॉर्ड कंप्रेशन एंड सीजर्स, क्योंकि जो है सीए ब्रेस्ट में ज्यादातर पेशेंट्स को इन सब जगह भी होता है और ब्रेन में भी जा सकता है. तो ये एक तरह की ऑन्कोलॉजिकल इमरजेंसीज होती है, जैसे स्पाइनल कॉर्ड कंप्रेशन एंड सीजर्स. तो ये हमें बिल्कुल उसको देखना था कि ये सब चीजों में ये प्रॉब्लम, मतलब कि जो कैंसर की बीमारी जो बढ़ रही है उसकी वजह से उसको ये सब कॉम्प्लिकेशन ना हो जाए, और हमें उस पर ध्यान रखना था और जो है क्या वो अपना काम कर पा रही है कि नहीं. जरूर उसका नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. तो इसी के साथ ये जो हमारा केस प्रेजेंटेशन है इसमें हमने ये बात की कि जो एक 35 इयर्स ओल्ड लेडी थी जो कि जिसका हस्बैंड आर्मी में था, उसको ब्रेस्ट कैंसर राइट साइड था अप्रैल 2020 में, और जैसे ही हमें पता चला कि उसको कैंसर है तो उसकी सर्जरी कर दी गई. जो ये हार्मोनल थेरेपी की वजह से उसका जो है ओवरीज निकाल दिए गए दोनों, और फिर उसके बाद एक तरफ का राइट ब्रेस्ट भी निकाल दिया गया. फिर कीमोथेरेपी स्टार्ट की, डिसीज प्रोग्रेशन हुआ उसको, और अभी वो पैलिएटिव कीमोथेरेपी पे है और सपोर्टिव मैनेजमेंट पे है. सो डिस्कशन पॉइंट, डिस्कशन पॉइंट हम लोग इसमें ये डिस्कस कर सकते हैं कि हम उसे पैलिएटिव केयर हमें उसको प्रोवाइड करनी है, और इस पेशेंट को क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती है, क्योंकि एक तो लैंग्वेज बैरियर भी था और हमें उसको अपनी बीमारी के बारे में कितना पता था, उसके हस्बैंड, क्योंकि हम हस्बैंड से तो बात कर रहे हैं लेकिन हस्बैंड ने उसको कितना कन्वे किया है. नेक्स्ट, और हम और भी चीजें क्या कर सकते हैं. मैं इसमें बताना चाहूंगी कि जब हमने इस पेशेंट को हमने थोड़े दिनों के लिए घर भेजा था उसके हस्बैंड को समझा के कि अब काफी प्रॉब्लम हो गई है तो आप इसको इनको घर ले जाइए, एक बार कीमोथेरेपी वगैरह इस समय नहीं ले सकते, थोड़ा 15 दिन का ब्रेक दिया था कि आप इन थोड़ा सा खाना पीना खा लें, घर पर चली जाए, फिर हम इनका इलाज फिर हम इसका नया इलाज स्टार्ट करते, क्योंकि उस समय जब एल्बुमिन कम है और हीमोग्लोबिन वगैरह कम था और पेशेंट की इतनी तबीयत खराब है, इन्फेक्शन है, तो ऐसे केस में हम कीमोथेरेपी नहीं देते. तो वो घर जाके वापस आ गई है और अब ओपीडी बेसिस पे अपना कीमोथेरेपी लगवा रही है. थैंक यू मैम. Jaya, that was a very good presentation. Yeah, I just want to ask one personal thing. What is your rank? I'm a lieutenant colonel. So you're lieutenant colonel. You're holding the charge, right? Yes, ma'am. Achha, okay. So you can only answer to your question. Do we need to provide palliative care for this patient? Then, kya palliative care for the patient? Yes, sure. Kyun? Kyun? क्योंकि उसकी बीमारी काफी बढ़ गई है, अब उसमें से क्योर नहीं हो सकता है, ये चीज हम खत्म नहीं कर सकते, इस वजह से हमें इसको पैलिएटिव केयर पे आना ही पड़ेगा और पेशेंट को वो सारी चीजें बतानी पड़ेंगी और हमें सपोर्टिव केयर के तौर पे इस पे उसको पेन मैनेजमेंट करना पड़ेगा इसका, उसको क्योंकि काफी पेन है. और जो सपोर्टिव मैनेजमेंट लाइक न्यूट्रिशन पार्ट हमने देख लिया उसका और इसका खाने पीने का हो गया, देन उसके बाद जो है और बाकी जो ट्रीटमेंट चल रहा है उसका, उसमें जो भी नोजिया वॉमिटिंग है उसके लिए सपोर्टिव मैनेजमेंट, बिकॉज इतना अभी वो ऐसे स्टेज में नहीं है जहाँ पे ये क्योर हो जाए. अच्छा, आपका पैलिएटिव केयर है ना वहाँ पर? हाँ जी मैम, है पैलिएटिव केयर. पैलिएटिव केयर है, और अभी कैसे चल रहा है पैलिएटिव केयर, अच्छे से चल रहा है या? एक्चुअली मैम, हमारे हॉस्पिटल में अभी मतलब वी वर ट्रीटिंग, मतलब हम इन्हें मतलब ऐसे पेशेंट्स को अपने वार्ड में ही ट्रीट कर रहे थे, क्योंकि पैलिएटिव केयर सेंटर अभी नया बना है कमांड हॉस्पिटल पुणे में. हाँ जी मैम, अभी नया बना है. I think Major Purnima and Major Sonia has already done their palliative care, so long they bhi sakta hai, they know very well about it. Okay. The problem was when I went through your आपका जो भी इसमें थ्रू द प्रेजेंटेशन गया है ना, जहाँ पर पेशेंट को अभी भी एलेक्ट्रोक्सिन दे रहे, बहुत सारा दवा देता है, जैसे कि आपने अभी पैलिएटिव केयर के बारे में सुना था राइट, पूरा स्लाइड जैसे सविता ने लिया था, वो सुनने के बाद आपको क्या लगा?
मैम अभी एक्चुअली इनका इनका जो अभी जो एक्यूट एकदम से इनकी प्रॉब्लम स्टार्ट हुई थी पिक्चर इन्फेक्शन की वजह से, तो एक तो हमें वो ट्रीट करना ही करना था, अदरवाइज मतलब वो मल्टी ऑर्गन फेलियर वगैरह में चले जाते, तो हमें इसको देना ही देना था जो दवाइयां हैं, और एल्ट्रोक्सिन तो मतलब हाइपोथायरायडिज्म की चली रही है, एंड पेशेंट इज एज सच नाउ इन नॉट इन अ वेरी बैड स्टेट, मतलब शी इज स्टिल now because the we have already discharged and she is coming to OPD nowadays and mujhse milne bhi aayi thi abhi, actually main abhi hospital mein nahi hu but mujhe pata chala and wo milne bhi aayi mujhse ki ma'am abhi main theek hu, thodi bahut activities kar rahi hai apne aap. theek hai. dusri baat hai, you have written what are the problems face this patient, unke sath what are the problems patients can happen. theek hai. जैसे कि she has a liver mets, she got skeletal mets and these things she is having. So what do you expect that she may go for? And how to prevent that? Especially some things are there. You already mentioned it. This I would like to know. Okay. Oncological emergencies, जैसे spinal cord compression वगैरह in patients में होता है, then seizures वगैरह हो सकते हैं क्योंकि अगर ब्रेन में कैंसर सेल्स आई मीन मेट्स हो गया तो वो प्रिकॉशनरी मेजर्स हम ले सकते हैं जिससे पेशेंट के साथ. इन द प्रिकॉशनरी मेथड में अभी मैं जो पूछ रही हूँ कोई भी बोल सकता है, जैसे कि बोला स्पाइनल कॉर्ड कंप्रेशन, ठीक है, उसका सिम्टम्स क्या होगा, क्योंकि आप लोगों को सिखाना पड़ेगा पेशेंट को कि ऐसे ऐसे प्रॉब्लम है तो आपको जल्दी आना है, जैसे होता है करता, तो स्पाइनल कॉर्ड कंप्रेशन का सिम्टम्स क्या हो सकता है, व्हाट आप लोग क्या पेशेंट्स को सिखाएंगे या ना तो फैमिली को सिखाएंगे? मैम शुड आई से एनीवन, आई वाज जस्ट नॉट ओनली यू, ऑडियंस इज देयर, देयर पार्टिसिपेंट्स कैन आल्सो आंसर, इफ एनीवन इज विलिंग दे कैन आल्सो आंसर. Okay, Jaya, you go ahead. Ma'am, in patients को एक तो right posture देना है, right posture. I mean इनको मतलब अपना मतलब कि right posture, then we can give them spinal braces. But वो अभी जरूरत नहीं है, but फिर भी. And अगर इनको एकदम से pain होता है, suddenly इनको लगता है कि एक पैर में या मेरे झंझनाहट हो रही है या हाथ में पैर में एकदम झंझनी हो रही है, एकदम से अचानक से पावर कम हो रही है और उठ नहीं पा रहे हैं, उठने बैठने में दिक्कत हो रही है अचानक से, तो इनको फौरन तभी की तभी आना पड़ेगा हॉस्पिटल. दैट इज वेरी राइट, दैट इज अ इम्पोर्टेंट थिंग जो हम लोगों को पेशेंट को सिखाना चाहिए कि जब भी आपको वीकनेस लगता है तुरंत आप अस्पताल में पहुंचो. एंड सेम थिंग जब भी पेशेंट बोलता है मेरे को सिर दर्द होता है कुछ है, मोस्ट ऑफ द टाइम सीजर्स के पहले शायद पेशेंट डिलीवरी में भी जा सकता है. ओके, तो जब भी पेशेंट्स को बहुत सिर दर्द होता है, बुखार आ जाता है, इमीडिएटली उन लोगों को हॉस्पिटल में आना पड़ेगा. ओके, सो व्हाट ऑल कैन बी डन फॉर दिस पेशेंट एंड हर फैमिली, दिस इज फॉर द पार्टिसिपेंट्स, क्या हम कर सकता है पेशेंट और इनका फैमिली के लिए, हम लोग क्या क्या कर सकता है? पार्टिसिपेंट्स कोई भी बोल सकता है. ओके जया, यू ओनली गो अहेड, बताओ क्या क्या कर सकता है हम पेशेंट और फैमिली के लिए. मैम फर्स्ट ऑफ ऑल फैमिली को भी, फैमिली और पेशेंट्स की काउंसलिंग करनी बहुत जरूरी है कि इस तरह की बीमारी है और ये सब चीजें आपके साथ हो सकती हैं, और उस वक्त मेडिकल ट्रीटमेंट कराना बहुत जरूरी है, हम ऐसे नहीं छोड़ सकते हैं जिस समय एक्यूट स्टेज है. जैसे अगर आपको, जैसे मैंने अभी मेंशन किया कि स्पाइनल कॉर्ड कंप्रेशन हो गया, तो उस समय डॉक्टर के पास जाना, मेडिकल फैसिलिटी के पास जाना बहुत जरूरी होता है. और दूसरी बात, अगर हाँ, लेकिन इन केस अगर मान लीजिए वो हो जाता है, देन उसकी केयर कैसे करनी है कि बेड सोर ना हो और इस तरह आगे प्रॉब्लम ना, वो एक अलग चीज है.
तो जब भी कोई एक नई कोई चीज बॉडी में अगर महसूस कर रहे हैं कि हाँ भाई ये कुछ अलग हो रहा है, तो उसके लिए मेडिकल फैसिलिटी या मेडिकल हेल्प लेना बहुत जरूरी है। और यही बातें पेशेंट के रिलेटिव्स को भी बतानी पड़ेंगी। अब जैसे मेरे पेशेंट को टेस्ट था, मतलब पानी भर गया, तो अब उसमें वो खाना नहीं खा सकते। तो नॉर्मली अगर किसी किसी की डाइट अगर 2 से 3 चपाती है या राइस है, फुल आई मीन फुल बोल राइस खाता है वो, तो वो फ्रीक्वेंट डाइट ले सकता है उसमें, थोड़ा थोड़ा करके, या सॉफ्ट डाइट ले सकता है। और उसमें कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि नरिशमेंट वाली, जैसे बाहर से बहुत ऑयली स्पाइसी चीजें ये सब ना ले। और घर वालों को भी यही बताना है कि फ्रेश चीजें लें घर की बनी हुई, ताकि जो है थोड़ी सी इम्यूनिटी बनी रहे। और उसके साथ साथ कुछ प्रोडक्ट्स बाहर के और घर के कोई भी ले सकता है, जिससे उसके थोड़ा प्रोटीन्स वगैरह उसको ज्यादा मिल सके और एनर्जी ज्यादा मिल सके। एंड साथ में और कुछ, हाँ, और जैसे कि अब छोटे छोटे बच्चे हैं, तो जैसे उसकी बेटी बेटियां जो है 7 और 10 साल की हैं, तो उनको भी जैसे 10 ईयर्स का बच्चा या 7 साल का बच्चा ये समझ सकता है कि हाँ उसकी मम्मी की तबीयत खराब है और मम्मी को हेल्प की जरूरत है, तो वो अपनी मम्मी की थोड़ी बहुत मदद कर सकते हैं। और बच्चों को भी धीरे धीरे, हालांकि ये बहुत अच्छी चीज नहीं है, लेकिन बताना उनको भी जरूरी है कि हाँ भाई तबीयत खराब हो रही है, और धीरे धीरे उनको भी इन सब चीजों से, क्योंकि आने वाले टाइम में दे हैव टू फेस, उनको ये रियलिटी उनको भी फेस करें। तो अपने लेवल पे बच्चों को जैसे समझाया जा सकता है वो कर सकते हैं। हस्बैंड और वाइफ जो भी डिसीजंस लेना चाहते हैं, वो एक उस टाइम पे बहुत जरूरी है जब उनके सारे सेंसेस काम कर रहे हैं, जब वो देख सकते हैं, सुन सकते हैं, बोल सकते हैं। क्योंकि एक लास्ट स्टेज में जाके जब नियर एंड वाली सिचुएशन हो जाती है, तो उसमें पेशेंट सुन तो सकता है लेकिन वो रिस्पॉन्ड नहीं कर सकता है। तो उससे पहले काफी सारे फैमिली डिसीजंस लेना बहुत जरूरी होता है। या बहुत जरूरी है, वेरी राइट जया, दैट वाज अ वेरी गुड प्रेजेंटेशन, गुड आंसर। क्योंकि डिसीजन मेकिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट बिफोर द पेशेंट गोज, डिसीजन मेकिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। हम लोगों को हर पेशेंट को, नॉट ओनली दिस पेशेंट, जो भी ऐसे पेशेंट आता है उनको हम लोग प्रिपेयर करना चाहिए द जर्नी ऑफ द लाइफ, वो प्रिपरेशन बहुत ज्यादा। इसलिए सविता पहले से बोला था ब्रेकिंग बैड न्यूज ये सब है ना, सो वी हैव टू प्रिपेयर द पेशेंट राइट फ्रॉम द बिगिनिंग। पेशेंट को प्रिपेयर करो ताकि देयर लाइफ गोज इजली इन पीसफुली। ओके, सो दैट वॉज एनी अदर क्वेश्चन फ्रॉम द ऑडियंस, आई मीन पार्टिसिपेंट्स, because already time is up. Any other questions anyone to ask? So can we wind up? Yes, ma'am. If there is no question, we can wind up. We can wind up. So thank you, Savita, so much for such a good presentation. And thank you to Jaya Sharma also. That is a very good presentation.